من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على من قال نبيه آدم بين الماء والطين قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم صدق الله العظيم صدق صادق المصدوق عليه الصلاه والتسليم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد جد الحسن والحسين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذرياته وبارك وسلم صلاة دائما كثيرا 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 امام اعظم کانفرنس کا انعقاد ہے اور میری دوسری مرتبہ یہاں حیدرآباد کی سرزمین پر حاضری ہے اس حوالے سے آج سے تقریباً 3 سال ہو گئے غالباً کرونا سے پہلے یہی گراؤنڈ تھا یہی اسٹیج تھا یہی بزم تھی ایسے ہی علماء تھے ایسا لگ رہا ہے کہ بس کل ہی کی بات ہے اور پھر آج بیٹھے سب کچھ منظر ویسے ہی دکھ رہا ہے اور یہ 3 یا 4 سال کا عرصہ ایگزٹ تو نہیں پتا غالباً 2.5 سال تو کرونا میں گزرے تو اتنے تیزی سے یہ سال گزرے کہ احساس ہی نہیں ہوا ہمارے یہ احباب کی کرم فرمائی ہے کہ اس سال بھی امام اعظم ابو حنیفہ کانفرنس میں مجھے یہاں پر آنے کی سعادت عطا کی اور یہ سعادت بخشی کہ آپ کے روبرو میں امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے کچھ گفتگو کروں اور بارگاہ امام میں یہ غلام ہونے کی حیثیت سے ان کا ایک مقلد ہونے کی حیثیت سے خراج عقیدت اور خراج تحصیل پیش کر اس سے قبل آپ بہت ہی بہترین خطابات سماعت فرما چکے ہیں اور غالباً میرا یہ آخری خطاب ہے اس کے بعد صلاۃ و سلام پر جلسے کا اختتام ہوگا اس سے قبل ہمارے خطیب اہل سنت جو خطاب کر رہے تھے اور غالباً اس سے بھی پہلے کچھ روم میں آوازیں آ رہی تھی سن رہا تھا تو سبھی کا جو نقطۂ نظر تھا امام اعظم کی فقاہت پر وہ گفتگو کر رہے تھے تو میں نے بھی ذہن میں یہ ایک خیال کیا اور ذہن میں ایک عنوان تیار کیا کہ میں بھی امام اعظم کی فقاہت کو لے کر ہی گفتگو کروں یا دوسرے لفظوں میں اگر وہ تقریر کی تعمیر ہے تو میری تقریر کچھ ٹھوس کا خلاصہ ہو دیکھیے دین میں کچھ درجے ہوتے ہیں سب جانتے ہیں آپ دین کے جو ہمارے رہنما ہوتے ہیں سربراہ ہوتے ہیں ان کے کچھ منصب ہے اور ان منصب کے اعتبار سے ان ناموں سے ان کو پکارا جاتا ہے جیسے قرآن کے حافظ کو حافظ قرآن کہتے ہیں اسی طرح پھر عالم کہا جاتا ہے مولوی ہوتے ہیں پھر عالم ہوتے ہیں پھر فاضل ہوتے ہیں تو اگر ابتدا دیکھیں تو حافظ قرآن سب سے چھوٹا درجہ ہے اس کے بعد پھر مولوی کا ایک درجہ ہے وہ اس سے بڑا ہوتا ہے اس کے بعد پھر عالم ہوتا ہے عالم کے بعد فاضل ہوتا ہے فاضل کے بعد پھر مفتی ہوتا ہے اور مفتی کے بعد جو ہوتا ہے محدث کا درجہ ہوتا ہے محدث کے بعد پھر فقی کا درجہ ہوتا ہے اور فقی میں بھی پھر ایک بڑا درجہ ہوتا ہے مجتہد فی المذہب کا درجہ ہوتا ہے یہ درجات ہے علماء اور مولوی کو تاب اور سب جانتے ہیں ان سے ہمارے تعلقات بھی ہیں ان سے وابستگی بھی ہوتی ہے لیکن جہاں تک محدث کا تعلق ہے میں یہاں سے گفتگو کر رہا ہوں تاکہ آپ کو امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام پتا چلے امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ محدث کی تاریخ میں بیان کرتے ہیں کہ محدث اسے کہا جاتا ہے کہ جس کو کم از کم یہ کم تر تعداد ہے جس کو کم از کم 1 لاکھ حدیثیں ماس مور رجال مائس ناد و متن کے جس کو 1 لاکھ حدیث حافظ ہو جس کو یاد ہو اس کو محدث کہا جاتا ہے
अब 1,00,000 हदीसें कैसी याद हो? ऐसी नहीं कि जैसे आजकल नाम निहाद अहले हदीस, हदीस के नाम पर बात करते हैं और सुनाते उर्दू में और कहते हैं हदीस पाक में आया, ये हदीस दानी नहीं। हदीस दानी इसको कहा गया कि अनफुला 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 अनफुला, ये हद्दसना अनफुला हद्दसना अनफुला, मैंने इनसे हदीस सुनी, उन्होंने उनसे हदीस सुनी, उन्होंने उनसे उनसे पूरा सिलसिला जो इस नात का सनद का रसूलुल्लाह तक पहुंचे। और ये इसनाद में जो नाम आ रहे हैं, मैंने फुला से सुना, फुला ने फुला से सुना, फुला ने फुला से सुना, तो जिनसे सुना उनके हालात से भी वाकिफ हो, उनकी सकात भी जानता हो, उनकी हैसियत और उनकी शख्सियत से भी वाकिफ हो कि ये शिका थे, ये ज़ईफ थे, ये झूठे थे, कज़्ज़ाब थे, इनकी हैसियत क्या थी, जो सनद बयान कर रहे हैं, जो रिवायत मुझे सुना रही थी, खुद अपनी हैसियत क्या है। अब ये होती है इसनाद। हदीस के दो हिस्से होते हैं, याद रखिए, एक होती है सनद, एक होता है बतन। आमतौर पे हमारे उलमा जब वाज़ों जलसे में तकरीर में हदीस सुनाते हैं तो रसूलुल्लाह का कौल सुना देते हैं, बाज़ों का उर्दू में तर्जमा बता देते हैं, या बाज़ों का अरबी भी मतन पढ़ते हैं, तो सहाबी से शुरू करते हैं कि अबू हुरैरा से रिवायत है, अना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाला क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहाँ से हदीस शुरू करते हैं। लेकिन जिन मुहद्दिसीन के ताल्लुक से हम बात कर रहे हैं, जो मुहद्दिस का इतलाक जिन पे होता है सिर्फ क़ाला रसूलुल्लाह से हदीस सुनाने को, वो मुहद्दिस ज़्यादा सलाहियत नहीं मानते। वो कहते हैं कि पहले ये भी तो बताओ कि रसूलुल्लाह का ये कौल जो आप बयान कर रहे हैं आपने किससे सुना, जितने जिससे आपने सुना उन्होंने किससे सुना, उन्होंने किससे सुना, क्या उनकी मुलाकात इनसे हुई, इनकी मुलाकात इनसे हुई, और फिर जितने मुलाकात की और ये सहाबी से मुलाकात कर रहे हैं, सहाबी फिर रसूलुल्लाह से सुन रहा है, तो ये जितने सिलसिला है क्या सबसे आप वाकिफ है, सबको जानते हैं, सबके बारे में इल्म रखते हैं। अगर इस तरह आप हदीस बयान करते हैं तो हमारे नजदीक वो हदीस है जिस पर हम भरोसा और इत्मीनान करते हैं। तो ये जो रिजाल होते हैं, शख्सियतों के नाम आते हैं हदीस की पहली कड़ी में, इन्होंने फुला से सुना, इन्होंने फुला से सुना, ये सिलसिला कहलाता है सनद या इस्नाद। और हदीस का मतन उसे कहते हैं जहां से फिर ये बात शुरू होती है, काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कहलाता है मतन। तो मतन का भी इल्म हो, सनद का भी इल्म हो, और ऐसी कितनी आपको हदीसें याद हो, 1,00,000 हदीसें कम कम अज कम। और फिर ये तो हुआ कि तिलावत हदीस, हदीस को याद कर लिया, हिफ्ज कर दिया, मगर इन 1,00,000 हदीसों को, कम अज कम 1,00,000 हदीसों को हिफ्ज करने के बाद जो हदीस के फहम तक पहुंचता है उसको फकी कहते हैं। और फकी के बारे में उलमा यूं कहते हैं कि अगर फकी को आम जबान में मैं आपसे कहूं कि समझना है तो कैसे समझे, कि अगर एक तरफ 100 मुहद्दिसीन का इल्म रख दिया जाए तो 100 मुहद्दिसीन का इल्म एक पढ़ने में, और दूसरे पढ़ने में एक फकी का इल्म रख दिया जाए तो 100 मुहद्दिसीन के इल्म पर उसका इल्म भारी होता है। ये बात हो रही है आम फकी, और आम फकी में एक फकी इमाम मोहम्मद है जो इमाम आजम अबू हनीफा के शागिर्द हैं। आप फक्र करेंगे कि हम किस इमाम की तकलीफ करते हैं और इस इमाम को इमाम आजम क्यों कहा जाता है। इस जज्बात में नहीं कहते हम इमाम अबू हनीफा को इमाम आजम। इमाम मोहम्मद 10 साल की उम्र में इमाम अबू हनीफा की बारगाह में हाजिर हुए, 10 साल की उम्र, और उस वक्त इमाम अबू हनीफा के पास जो लोग पढ़ते थे वो बड़े बड़े वक्त के मुहद्दिसीन होते थे। वो हदीसों को, हजारों लाखों हदीसों को याद करके इमाम अबू हनीफा की बारगाह में आते थे और हदीसों के फहम को समझते थे, हदीस की दिरायत को जानते थे और उनसे इल्म हासिल करते थे, उससे इस्तिनबात के मसाइल का, इस्तिनबात का तरीका सीखते थे, उसूल जवाब भी सीखते थे, हदीसों से मसाइल कैसे निकाले जाते, बड़े बड़े मुहद्दिस शागिर्द होते थे। आप इमाम मोहम्मद 10 साल की उम्र में आते, बड़े खूबसूरत और हसीन जमीन, और उस मस्जिद में वो बैठे हुए कि जिस मस्जिद के बारे में उनको पता था कि इसी मस्जिद में इमाम आजम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नमाज पढ़ने आते। जब नमाज पढ़ने आए, नमाज पढ़ाई, ये गए मुसाफा किया, सलाम किया, कहा हुज़ूर मैं आपकी शागिर्दी में दाखिल होना चाहता हूँ, इस गरज से आया हूँ कि अपने गुलामों में मुझे दाखिल फरमाएं। इमाम आजम अबू हनीफा ने सर से पैर तक देखा, कहा तुम अभी बहुत छोटे हो, 10 साल की उम्र है, बड़ी मामूली सी उम्र है, इतने छोटे बच्चों को मैं नहीं पढ़ाता, जाओ बेटा किसी दूसरे उस्ताद से पहले कुरान सीख लो, कुरान के कवायद सीख लो, पहले नाजरा पढ़ लो। कहा हुजूर मैं नाजरा पढ़ाऊंगा। कहा अच्छा जाओ कुछ हदीस का इल्म हासिल करो, फिर जब थोड़े बड़े हो जाओ तब आना। इमाम मोहम्मद अर्ज करते हैं कि हुजूर
मुझे बच्चा जान के आप टालिए मत, खुदा की कसम आप मुझे अपनी शागिर्दी में कबूल करेंगे तो मायूस नहीं होंगे आप। तो इमाम आजम उनकी बातों से अभी मुतासिर नहीं हुए, कहा कि बच्चा जिद कर रहा था टालने के लिए, कहा अच्छा क्या कुरान के हाफिज हो? हुजूर कुरान का तो हाफिज नहीं हूं, अलबत्ता कुरान करीम नाजना पड़ता हूँ। कहा जाओ पहले हिफ्ज कर लो कुरान का, क्योंकि मसाइल का सबसे पहला इस्तनबात का जो उसूल और ज़ाब्ता होता है, मसाइल कुरान से निकाले जाते हैं, कुरान में अगर मसला ना निकल पाए तो फिर हदीस रसूल की तरफ रुजू किया जाता है। जाओ जब तुम हाफिज कुरान हो जाओगे तब मेरी बारगाह में आना, कुरान हिफ्ज करके आओ। इमाम मोहम्मद चले गए, जाहिर सी बात है कुरान के हाफिज थे, मगर दूसरे दिन उसी नमाज के वक्त में फिर उसी मस्जिद में बैठ के इंतजार कर रहे। इमाम आजम गिराया, का बेटा तुम गए नहीं? कहा हुजूर आपने जो कहा मैंने वो शर्त पूरी कर ली, मैं कुरान का हाफिज बनकर आ गया। कुरान के हाफिज कैसे एक दिन में? कहा हुजूर आपने कहा बस कल से मैंने पढ़ना शुरू किया, रात तक कुरान खत्म किया और अल्लाह के फजल से पूरे कुरान का हाफिज हो गया। अब आप जहां से चाहे जिस आयत से चाहे पूछो। शागिर्दों का हाल है। फवायदुल फवायद में हजरत निजामुद्दीन औलिया, निजामुल मिल्लत वद्दीन, ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया से किसी ने पूछा है निजामुद्दीन आप किसके मुकल्लिद हैं? बड़े बड़े वलियों को तकलीफ की जरूरत है, नाहक फटीचरों को तकलीफ की जरूरत है, और हैसियत ये कि हम जैसों के सामने बैठने की औकात नहीं है तो हमारे बुजुर्गों और उलमा के सामने क्या बैठेंगे? टाई पहनने से कोई फकीर और मुफ्ती और आलिम नहीं बन जाता। कुरान में फरमाते हैं, अगर तुझे तो अरबी नहीं आती अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? बरसों हो गए तुमको हम चैलेंज करते आ रहे हैं, तुम बैठते नहीं हो, बात करते नहीं हो। हम तो इनकी बात करने के लिए कह रहे हैं ना, ये थोड़ी कह रहे डंडा तुम भी ले आओ, डंडा हम भी लाए, लाठी का मुकाबला होगा, ये तो नहीं कह रहे हम, इल्म की बात कर रहे हैं। तो अगर तुम आलिम हो तो फिर चलते क्यों? तो निजामुद्दीन औलिया से पूछा गया हुजूर बताइए आप किसके मुकल्लिद हैं? एक जुमले में बात खत्म हो सकती थी। आप कह देते कि मैं उसका मुकल्लिद हूं जिसको दुनिया ने इमाम अबू हनीफा कहा, ऐसा तारुफ नहीं पेश किया। काय अजीज मैं फक्र करता हूं और कयामत में उस इमाम की शफाअत से मैं बख्शा जाऊंगा जिस इमाम के आलम ये है, उसकी अजमत और उसके मनाकिब ये है कि वक्त का इमाम इमाम मोहम्मद जो उनका शागिर्द है, यही इमाम मोहम्मद जो एक दिन में कुरान के हाफिज बन गया है, इमाम मोहम्मद जब घोड़े पे बैठते थे तो वक्त का फकीह इमाम शाफई उनके घोड़े की लगाम पकड़ के चलता था। मैं उसका उस इमाम का मुकल्लिद, वो इमाम आजम की जात थी। और याद रखिए ये जो फुकाहत होती है, एक होता है तिलावत हदीस, एक होता है फैद हदीस। ये मैंने बहुत आसान उर्दू में बोल दिया, अगर इसको मुहद्दिसीन की इस्तेलाह में कहा जाए तो कहा जाता है एक है हदीस, दूसरा है दिरायत, दिरायत हदीस। दिरायत क्या होती है? हदीस तो आप और हम भी पढ़ते हैं, मुझसे कबल हजरत अल्लामा सैयद ज़ियाउद्दीन साहब क़िबला ने एक मिसाल भी दी थी खेती के पानी वाली। ये तो हो गया कि हमने हदीस का ज़ाहिरी मफ़हूम अख़्ज़ किया, लेकिन हदीस की गहराई क्या है, हदीस का मतलब क्या है, मंशाए रसूल क्या है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस ज़िम्ने में कहा, फिर हदीस ये नासिख है मनसूख है, ये सारी गुफ्तगू दिरायत के उसूलों में आती है। तो एक होता है कि हदीस को आपने पढ़ लिया, लेकिन उस हदीस से कितने मसाइल निकाले जा सकते हैं, उस हदीस का मफ़हूम क्या है, ये जो फहम होता है ये किताबों से नहीं आता, ये फज़्ल खुदा बंदे कुद्दूस से आता है। और इसी को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सही बुखारी में, हजरत अमीर माविया रजी अल्लाह तआला से रिवायत है किताबुल इल्म में, इमाम बुखारी हदीस को ला रहे, हदीस नंबर 17 है इसकी, और उसमें इमाम बुखारी नकल करते हैं इमाम अमीर माविया से, अमीर माविया रजी अल्लाह तआला को कहते हैं कि मैं रसूलुल्लाह के खुतबे में हाजिर था, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पे जलवा कर हुए और आका ने फरमाया कि ऐ लोगो अल्लाह जिससे भला ही चाहता है उसको दीन का फकीह बना देता है, और अल्लाह देने वाला है और मैं तकसीम करने वाला। पता चला कि जिससे भलाई चाहता है इल्म अल्लाह अता करता है, और किसके जरिए अता करता है, वो रसूलुल्लाह के जरिए अता करता है। अल्लाह रसूल की जिस पर अता होती है उसको फहम हदीस अता होता है, वो फकीह बनता है। मैं एक छोटा सा वाक्य आपके सामने रख रहा हूँ कि इससे इमाम आजम अबू हनीफा की फुकाहत का अंदाजा लगाइए। 8 साल की उम्र है हमारे इमाम, हमारे 8 साल का बच्चा पढ़ना शुरू करता है, समझना शुरू करता है, शऊर की मंजिलों की इब्तदाई मंजिलें होती है उसे। एक वक्त के बहुत बड़े इमाम, बहुत बड़े मुहद्दिस थे उस वक्त, उनका नाम था हज़रत इमाम क़तादा।
वो कूफा में तशरीफ लाए। उलमा को पता चला कि इमाम कतादा रजी अल्लाह तआला आए, बड़े बड़े मुहदीसीन और बड़े बड़े उस वक्त के आइम्मा उनकी खिदमत में हाजिर हुए और गुजारिश की कि हुजूर हम जामे कूफा में आपका खिताब रखना चाहते हैं, आप तशरीफ लाए, अवाम से खिताब करें, रसूलुल्लाह की हदीसों को बयान करें, इल्म निकाल बयान करें। आपने दरख्वास्त कबूल की और ऐलान हुआ कि फुला तारीख को फुला दिन जामा मस्जिद कूफा के अंदर हजरत इमाम कतादा खिताब करना है। सारे बड़े बड़े मुहदीसीन वहां पहुंच गए, उलमा की कसरत थी, मस्जिद भरी थी, मस्जिद के बाहर तक मजमा लगा हुआ, लोग कलम और दवा देके पहुंचे कि जो कुछ आगे इरशाद फरमाएंगे हम उसको लिख लेंगे। इमाम आजम अबू हनीफा के वालिद गिरामी थे हजरत साबित, और हजरत साबित रजी अल्लाह तआला अन्हु असाब में थे मौला कायनात अली मुर्तजा, इनके वालिद थे हजरत जूता, ये हजरत अली के असाब में थे। हजरत साबित जब छोटे थे कमसिनी की उम्र में थे, हजरत जूता अपने वालिद के साथ हजरत साबित मौला कायनात की बारगाह में हाजिर हुए, और यहां तक कि तमाम सवाल निगार जो इमाम आजम के लिखने वाले हैं, चाहे इमाम जलालुद्दीन सियूती हो, चाहे हजरत इमाम मोहम्मद बिन हुसैन बघावी रहमतुल्लाह अलैह हो, चाहे हजरत इमाम इब्न हजर अल मक्की अल हैतमी हो, सब ने यह वाक्य नकल किया कि जब आप छोटे थे तो एक मरतबा मौला कायनात की बारगाह में हजरत जूता रजी अल्लाह तआला ने हजरत साबित को ले गए अपने बेटे को, और साथ में फालूदा तैयार किया, फालूदा होता है ना दूध से बनता है, वो ले गए। हजरत अली को फालूदा बड़ा पसंद था, ले गए और कहा हुजूर ये हम तोहफा हाजिर कर रहे हैं, और अपने बेटे साबित के हाथ में लिया कि मौला अली की खिदमत में पेश करो। मौला अली की खिदमत में जनाब साबित जब बच्चे थे कम सी थे, उन्होंने जब दिया मौला अली बड़े खुश हुए, मोहब्बत में सर पर हाथ फेरा और हाथ फिरते फरमाया कि अल्लाह ताला तुम्हारे खानदान में इल्म को जारी फरमाए, तुम्हारे खानदान में फकीर और आलिम पैदा करे। बाबुल इल्म की दुआ थी, रद्द नहीं हो सकती थी। इमाम आजम अबू हनीफा के पोते इस्माइल बिन हम्माद कहते हैं कि ये जो कुछ देख रहे हो कि हमारे जब इमाम आजम अपने वक्त के फकीर आजम कहलाए, ये मौला अली की दुआओं का असर। पता चला कि बाबुल इल्म की दुआएं हो, रसूल की अदाएं हो, खुदा की देन हो, तब इमाम आजम बनता, ऐसे नहीं बन जाता कोई। तो अब ये थोड़ा सा मैंने साबित को बता दिया कि हजरत साबित मौला कायनात से दुआ पा चुके, ये हजरत कतादा की महफिल में जा रहे हैं। अब तो बड़े हो गए इमाम अबू हनीफा के साहबजादे, छोटे 8 साल की उम्र में इमाम आजम ने विजिट किया, अबू जान मुझे भी ले चल दिया, कहा बेटा बड़े बड़े मुहदीसीन बड़े बड़े उलमा होंगे वहां, तुम्हारी कहां मतलब, नहीं हुजूर मुझे लेके चलिए, जिद की अच्छा चल रहा। ले गए तो बच्चों के दरमियान में पीछे आपने उनको बिठा दिया और खुद थोड़ा लोगों को फलांगते हुए हजरत साबित जो है करीब आके बैठ गए। इमाम कतादा का खिताब जारी था, तकरीर कर रहे थे हजरत कतादा रजी अल्लाह, बड़े बड़े वक्त मौती से उस वक्त उनके शागिर्द हुआ करते। जब तकरीर शबाब पर पहुंची और लोगों ने नारे लगाने शुरू किए, दाद देनी शुरू की, हजरत कतादा जोश में आए और जोश के आलम में उन्होंने एक बहुत बड़ा दावा कर दिया और कह दिया, या युवन नास सलोनी अंश अईशैइन, अरे लोगों पूछो मुझसे, तुम जिस चीज के बारे में सवाल करोगे मैं उसका जवाब तुम्हें दे दूंगा। सारे मुहदीसी ने सर झुका लिया। सर झुकाने का मतलब यह था कि आपका दावा बचा है, आप इल्म के उस मकाम पर उस चोटी पर है कि यकीनन आप हर चीज जानते हैं, आपसे जो सवाल पूछा जाएगा आप जवाब दे दें। मगर 8 साल के धरने से इमाम अबू हनीफा को यह अंदाज पसंद नहीं आया। ये दावा तो मौला अली ने किया था, सलूनी पूछो मुझसे, अली के बाद ये कतादा दावा कर रहे हैं, ये बड़ा दावा है, ये तो उसी जेब देता है जो बाबू ले लो। हजरत कतादा को ये दावा जेब नहीं देता, ये उनके जहन में इमाम अबू हनीफा गया, देखा ये कोई सवाल पूछ ही नहीं था, सबने गोया कि इनकी बात की तस्दीक कर ली, तस्लीम कर लिया, सरेंडर हो गए सबके सब। तो आप खड़े हुए और वहां जोर से पुकारते, हुजूर मेरा एक सवाल है। देखिए सवाल तैयार करके नहीं लाया गया था, उन्हें नहीं पता था इमाम अबू हनीफा को कि मजलिस में ये भी मामला आएगा कि ऐलान किया जाएगा, दावा किया जाएगा, तो पहले से कुछ सवाल तैयार करो, फेलबदी सवाल है। तो जो फेलबदी सवाल बना सकता है तो फेलबदी जवाब देने पे अल्लाह ताला ने कितनी कुदरत दी हो। कहा कि मेरा एक सवाल है, लोगों ने देखा पलट के, एक बच्चे बैठ गया,
जाहिर है कि इस मजलिस में एक बच्चा खड़े होकर कहे मुझसे कहे फारूक साहब कुछ पूछना है तो सभी कहेंगे बैठ जाओ भैया बच्चे हो तुम्हारे, लोगों ने कहा बैठ जाओ। लेकिन हजरत कतादा कहते हैं कि इस बच्चे को करीब आ जाए, रास्ता दिया गया। हजरत इमाम अबू हनीफा आते हैं, बहरहाल लोगों को चीरते हुए इमाम अबू हनीफा आए और एक सवाल किया, लेकिन सवाल आप शायद नहीं समझ पाएंगे पूरी तरह, क्योंकि सवाल से पहले इसका एक पस मंजर मुझे आपको समझाना पड़ेगा। कुरान अज़ीम में एक सूरत है जिसका नाम है सूरह नमल। नमल के मायने होते चींटी। दर हकीकत अल्लाह ताला ने इस सूरत में एक चींटी का जिक्र फरमाया है और इससे रसूलुल्लाह की भी अज़मत जाहिर होती है, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की भी अज़मत जाहिर होती है। सूरह नमल में चींटी का वाक्य ये है कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम जिनको अल्लाह ने ये इख्तियार दिया था कि जिन्ना शयातीन इंसान सबको उनकी गुलामी होती है, उनका एक मौजज़ा था कि बहुत बड़ा तख्त था जिस पर आप बैठ तशरीफ रखते और हजारों लोग उस तख्त पर बैठ सकते थे, बहुत बड़ा तख्त, उसको जिन्नात और शयातीन कांधों पे लेकर इतनी तेज रफ्तारी से प्रवास करते थे तख्त को लेकर कि पलक झपकने में मशरिक से मगरिब में पहुंच गए। गिरफ्तार कर लिया, एक जलील लश्कर के साथ बड़े चाहो जलाल के साथ हजरत सुलेमान सफर कर रहे थे, एक जगह पड़ाव डाल दिया, कहा यहाँ रुक जाओ आराम करेंगे। कुरान अज़ीम बयान करता है कि जब सुलेमान एक जगह ठहर गए 30 मील की दूरी पर, अच्छा मील किलोमीटर से ज्यादा होता है, आजकल हमारे किलोमीटर से हम फासले को तय करते हैं, लेकिन उस जमाने में मील ज्यादा चलता था। कुरान अज़ीम का बयान है कि 30 मील की दूरी पर कुछ चींटियां थी, वो गिज़ा तलाश कर रही थी, तो उन चींटियों में से जो चींटी की जो राजा थी या रानी थी वो अपनी चींटियों से कहती है कि सबके सब बिल में चली जाओ, इसलिए कि सुलेमान का लश्कर आने वाला है, कहीं ऐसा ना हो कि कुचल दी जाओ और मारी जाओ। कुरान कहता है कि हमारे नबी सुलेमान ने 30 मील की दूरी पर उस चींटी की इस गुफ्तगू को सुन लिया और सुलेमान मुस्कुरा पड़े उसकी गुफ्तगू। एक तबका ऐसा हमारे यहाँ जो अब तक यही अटका हुआ है कि रसूल को दीवार के पीछे कह लिया। एक फर्जी कहानी पर एक फिल्म बनी थी, एक जमाने में बहुत चली थी, मैं मिसाल दे रहा हूँ, फिल्म में देखना नहीं चाहिए वैसे, लेकिन मेरे ख्याल से ऐसा शायद कोई मजमे में बैठा हो जिसने फिल्म न देखी हो, बूढ़े जवान सब ने, वो था मुगले आजम। अनारकली को उसने दीवार में छुड़वा दिया जाता है, जानते हैं ना, बड़ी चली थी वो फिल्म दिलीप कुमार की, हालांकि वो अनारकली नाम की कोई तारीख में कोई किरदार नहीं है, पहले बता दू फर्जी कहानी है, लेकिन वो उस तरह से उसको फिल्मों में फिल्माया गया और लोगों के जहन पे अनारकली ऐसी छा गई कि लोग उसको तारीख का हिस्सा समझते, अनारकली नाम का कोई किरदार कभी पैदा हुआ ही, जहांगीर की किसी अनारकली नाम से किसी कनीज से कोई मोहब्बत हुई, लेकिन बहरहाल सब जानते हैं कि अनारकली को अकबर ने दीवार में चुनवा दिया था। बार बार जब ये बोलता है ना दीवार के पीछे का इल्म, नहीं दीवार के पीछे का इल्म, तो मुझे लगता है अनारकली की औलाद तो नहीं, इसको दीवार से बड़ी मोहब्बत है। अरे कमबख्त तू नबी के इल्म पर सवाल या निशान लगा रहा है, यहाँ कुरान है हदीस नहीं है कि सही बोल दे, सुलेमान जो नबी के हमारे आका के गुलाम है 30 मील की दूरी पर चूटी की गुफ्तगू को सुन सकते हैं, तो हमारे आका हमारी गुफ्तगू नहीं सुनते, तो आला हजरत कहते फरियाद जो करे उम्मती हाल हजार के, मुमकिन नहीं कि खैर बशर को खबर ना यहाँ तो सुलेमान चींटी के बाद सुन रहे हैं, अब 30 मील की दूरी से सुन रहे हैं, एक चींटी उठाइए और आपके यहाँ तो बड़े बड़े बदबख्त लोग हैं जिसमें कुछ के नाम जानता हूँ, फसलुद्दीन हैदराबादी है, एक वो सिस्टर इमरान, हाँ भाई मैं उनको ब्रदर नहीं बोल सकता क्योंकि हम मर्दों के सामने तो आते नहीं पढ़ते नहीं रहते, उनके पास चींटी ले जाइए और कहते रसूल के इल्म पे बाद में बात करना, ये चींटी को आपके कान के पास रख देते, जरा बताओ क्या कह रही है, बाप भी नहीं बता सकता, चुट्टी की आवाज ही नहीं सुनी आज तक किसी ने, आपने हमने सुनी भाई, कितनी छोटी सी मखलूक है, इतना छोटा सा कीड़ा है, उसकी आवाज क्या है आप जानते नहीं, लेकिन 30 मील की दूरी पर सुलेमान अलैहिस्सलाम सुन रहे हैं। अल्लाह फरमाता जब सुलेमान वहां पर पहुंचे जहां पर उनके बिल थे, चुट्टी अपने बिलों में चले गई, तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस चुट्टी का नाम लिया, गोया उसकी जात से भी वाकिफ, उसके नाम से भी वाकिफ,
और उसके बिल से भी वाकिफ के किस बिल में रहती है। तो जब वो चूती के बिल को सुलेमान जानते, आका हमें नहीं जानते हम कहाँ रहते हैं और क्या करते हैं और क्या सोचते हैं। सुलेमान नबी होकर, मेरे नबी के गुलाम होकर चोटियों के मस्कनों को जाने, आका हमारे मस्कनों को नहीं जाने। इसलिए इमाम कस्तलानी रहमतुल्लाह ने अल मुहिबुल लदुनी में फरमाया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह हाल है कि हुजूर दिलों के भी हालात को से वाकिफ है, दिलों के हालात से हुजूर दिल के हालात को जानते। और अगर बात इस पर थोड़ा सा बढ़ा दूं अकीदे की बात, क्योंकि आप बड़े शौक से सुन रहे हैं, इमाम काजी अयाद रहमतुल्लाह बस शख्सियत के बारे में एक जुमला कह दूं, उनकी किताब है शिफा बार के रसूल में मकबूल, सरकार ने पसंद किया, उसका नाम अशिफा हुजूर ने रखा। उन्होंने जब किताब लिखी, किताब का नाम समझ में नहीं आ रहा था क्या लिखूं, सरकार की तारीफ और तौसीफ दो जिल्दों में किताब लिखी। उनके भतीजे थे वक्के आलिम, दिफाब में सरकार तशरीफ लाए, कहा तेरे जो चचा है, तेरे चचा ने बहुत अच्छी किताब लिखी मेरी फजीलत में, उससे कहे कि उसका नाम अशिफा रखे। उसका हाशिया लिखा, बहुत बड़े बड़े मुहदीसीन ने हाशिया, मुल्ला अली कारी ने उसकी शरह की, और यहाँ तक के हजरत इमाम खुफारी ने उसकी शरह की, शाह अब्दुल अजीज मोहदीस दहलवी ने शरह की, और शाह अब्दुल अजीज मोहदीस दहलवी उसकी शरह करते हुए फरमाते कि किताब शिफा के बारे में उलमा का इत्तेफाक है कि अगर कोई मरीज हो और ला इलाज बीमारी में मुब्तिला हो जाए, अगर उसकी मौत मुकद्दर नहीं है, तो इस किताब का दर्स देकर उसको सुना दिया जाए, अल्लाह इसकी बरकत से उसको शिफा अता फरमा दे। उसमें इमाम काजी अयाज फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस नकल करते हैं और सदर भी सही है उसकी, इब्ने माजा की हदीस है, उसकी शरह करते हुए लिखते हैं, इब्ने माजा में हदीस है कि हुजूर फरमाते हैं कि जब तुम मुझ पे दुरूद पढ़ते हो, फरिश्ते वो दुरूद तुम्हारा मुझ तक पहुंचाते हैं। इन हरम अल्लाह अलल अर्द अन ताकुल असाद अल अंबिया अलैहिम सलाम, अल्लाह ने हराम कर दिया जमीन पर कि उन नबियों के जिस्मों को खाए, और नबी अल्लाह के नबी जिंदा होते हैं और उनको अल्लाह की तरफ से रिस्क भी दिया जाता है, ऐसी हयात होती है। तो कहते फरिश्ते दुरूद पहुंचाते क्योंकि वो कब्रों में जिंदा होते हैं। इमाम काजी अयाज हदीस नकल करते हैं एक दूसरी सनद से, और उसकी सनद भी सही है, कहते हैं कि आका फरमाते हैं कि जब फरिश्ते दुरूद पहुंचाते तो यूं नहीं कहते यार सुल्ला एक उम्मती ने दुरूद भेजा, ऐसा नहीं कहते, क्योंकि उम्मत ही तो करोड़ों अरबों है, कहते यार रसूलल्लाह फुला इब्ने फुला, सुभान अल्लाह, फुला इब्ने फुला ने हिंदुस्तान मुल्क में हैदराबाद की सरजमीन से फुला फुला ग्राउंड में मजलिस में बैठा हुआ है, यार रसूलल्लाह आप पर दुरूद भेजा है। आका कहते और जब इस तरह से तारुफ मेरे सामने पेश करते वो उम्मती मेरी निगाहों के सामने होता है, आका कहते खुदा की कसम मैं अपने उस उम्मती को ऐसे पहचानता हूँ जैसे बाप अपने बेटे को पहचानता है। हम सुन्नियों को मुशरिक बाद में बोलना, आओ बैठो तो हम बताएंगे ये अकीदा 14 साल में कैसे कैसे इमामों का, तो तुम्हारे अकीदे के मुताबिक 14 साल में कोई मुआहिद हुआ ही नहीं, सब मुशरिक, यहां से वहां तक सब मुशरिक, कौन सा फिरका लाए हो यार, तुम्हारी वजूद 1857 के बाद का है, तुम खुद सबसे बड़े बिदअत हो। चलिए बहरहाल बात कहीं और जा रही है, मुझे इमाम आजम पे ज्यादा बोलना चाह रहा हूं। हजरत सुलेमान जब चूटी को आवाज दी, उसका नाम लिया, बाहर बाहर आया, सलाम वालेकुम या नबी अल्लाह, वालेकुम सलाम, तूने कैसे कहा कि हमारा लश्कर कुचल देगा तुम्हें, कैसे तूने तौबा किया, सख्ती के साथ कहा। चूटी क्या प्यारा जवाब देती, कहती है अल्लाह के नबी आप गुस्सा ना फरमाए, जलाल ना फरमाए, आप नबी है, आप हमारा ख्याल रखेंगे, आपके लश्कर में हर कोई नबी थोड़ी है, आप हमें जानते हैं पहचानते हैं। सुलेमान अलैहिस्सलाम बहुत खुश हुए, कहा तेरे जवाब से हम बड़े खुश हुए, आज तरह तेरे तमाम चूटी और तेरे कबीले की जो है दावत हमारी तरफ से, फरमाए इनके जो है सुराख है या जो इनके पीले वहां पर इनको मिठाइयां दे, मिठाइयां पर होती है। वाकया खत्म हो गया। एक बात जहन में आ रही है, मैं कह देता हूँ, 30 मील की दूरी पर चूटियां गुफ्तगू कर रही है, सुन कौन रहा है भाई, वो तो नबी है, सुन लिया तो क्या था, चूटी को कैसे इल्म है कि 30 मील की दूरी पर सुलेमान है, वो तो नबी नहीं है ना,
मेरे ख्याल से वली भी नहीं बोल सकते। भाई सुलेमान जान ले, मैं कहता 30 मील की बात क्या है, वो 300 मील की दूरी पर भी होती तो अल्लाह के नबी सुलेमान जान लेते, कोई बात नहीं है कि अल्लाह ने पावर दिया अंबिया इकराम को, मगर ये चूटी तो ना नबी है ना वली है, जानवर है, कीड़ा है, जानदार है, इसको कैसे मालूम 30 मील की दूरी पर सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर है और यही रास्ता। अच्छा ये भी पता 30 मील की दूरी पर है, गुजरेगा भी इसी रास्ते से, भाई रास्ता भी तो दूसरा हो सकता है, इतना इल्म उसके पास कैसे। कुरान में तो उसका जिक्र नहीं है, हदीस में भी मैंने थोड़ा तलाश किया नहीं मिला। अब मैंने कहा क्या करूं यार, तो मैंने इश्क के विद्वान के साथ सरकार की बारगाह की तरफ रुजू किया, रसूलल्लाह ये जहन में बात आई चूटी को कैसे मालूम, तो मेरे आका ने कहा गुलाम तो समझा नहीं, वो वाकई में एक बात पे गौर कर, सुलेमान अलैहिस्सलाम को नबी जानती है, उसने कहा आप नबी है, आप तो हमें पहचानते, लश्कर में हर कोई नबी नहीं, तो नबी कहना नबी मानना इस बात की दलील है कि वो सुलेमान अलैहिस्सलाम पर ईमान लाई थी, ईमान और सुलेमान की मोहब्बत का सिला ये मिला कि अल्लाह ने भी उसे इतना इल्म अता कर दिया, तो जब चूटी मोहब्बत करे नबी से तो ऐसा इल्म दे दिया जाए जो नबी का शहजादा हो, नबी की औलाद हो, उसको कैसा इल्म दिया जाएगा। तो अगर बगदाद की सरजमीन पर मेरे गौस का नजर तो इला बिलादिल्लाही जमा कर जलती अला हुक्म इत्तसाली, मैं अल्लाह के तमाम शहरों को ऐसे देखता हूं जैसे हथेली में राई का दाना रखा हो, तो कहता चूटी यहाँ तो चूतियों को मोहब्बत कैसे ले लेंगे। अंदाज लगाए जो नबी का इल्म नहीं मानने के लिए तैयार गौस का क्या माने, मगर हम खुश अकीदा इसीलिए कि ये फहम इमाम आजम की बारगाह से हमें बतौर खैरात मिला कि हम कुरानों पे गौर करते हैं तो हमें इल्म गैब के दलाइल भी मिलते हैं, इल्म ही नबी का नजर आता है, अपने अंबिया की अजमतें भी नजर आते हैं। चलिए वाकया तो खत्म हो गया चूंकि आप समझ गए क्या वाकया था, अब आइए इमाम अबू हनीफा का सवाल। हुजूर जो सूरह नमल में चूटी का वाक्या, मेरा सवाल ये है कि सिर्फ ये बताइए कि जिस चूटी ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से गुफ्तगू की थी वो नर थी के मादा थी। अभी अभी आपने कहा सलोनी अन आयशा, इन पूछ लो जो चीज के बारे में पूछना चाहते हो, बस ये छोटा सा सवाल है। इमाम कतादा घबरा गए, पसीने में शराब हो, महफिल में सन्नाटा, तो कुछ उलमा ने यह चाहा कि हजरत कतादा की कुछ इज्जत रह जाए, लाज रह जाए, उन्होंने कहा बच्चे के सवाल फजूल है। आपने कहा नहीं, इसका जवाब दिए। अब मैंने अर्ज किया ना कि सवाल सोचकर तो नहीं आए थे, फेलपति सवाल भी जहन में अब तैयार हुआ, फेलपति जवाब भी मान लिया। ये होता है फैम और ये होती है फुकाहत। तो कहा कि हुजूर इसका जवाब भी है, हजरत कतादा ने कहा मैं आजीज आया, यकीनन बच्चे तुम सच हो और मैं अपने दावे से रुजू करता हूँ। मुझे अंदाज लगा ये 8 साल की उम्र में जो हमारा इमाम बड़े बड़ों को रुजू करवा रहा हो, क्या इल्म की गहराई हो, कैसे कैसे वक्त के मुहद्दिस आके अपनी रायों से राय से जो है रुजू ना करते हो। तो कहा बेटा मैं आजीज आया, मैं रुजू करता हूँ, मगर इसका जवाब क्या है, और मैं कुरानी में जवाब है, आपने गौर नहीं किया। अरबी जबान का कायदा है कि जब फुला ने कहा ये कहना है, जैसे मिसाल के तौर पर मैं कहूँ हमारे नक्शबंदी साहब काला नक्शबंदी, तो ये काला लफ्ज मर्द के लिए आता है, और अगर कहने वाली औरत हो तो लफ्ज क्या आता है, काला। मर्द का नाम हो तो दो पेश आएंगे, मतलब हामिदु, काला हामिदु, हामिद ने कहा, और औरत हो, बहुत से नाम सिमिलर होते हैं ना, जैसे औरत के भी होते हैं मर्द के भी होते हैं, अगर औरत है तो काला नहीं आएगा, पहले तो आएगा काला, फिर हामिदुन नहीं आएगा, आएगा हामिदतुन। तो इमाम अबू हनीफा कहते हैं कायदा बयान कर रहे, कहते हो तो कुरान पे गौर नहीं किया, कुरान कहता है कालत नमलतुन, कहा चूटी ने तो पता चला वो माता थी, अगर नर होती तो कुरान कहता काला नमलुन, काला नमलुन नहीं कहा, कालत नमलतुन का, जिससे साबित हुआ जो माता थी। हजरत कतादा मेंबर से खड़े हुए, इमाम अबू हनीफा के 8 साल के बच्चे का हाथ पकड़ा, मेंबर में बिठाया, हाथों को बोसा दिया, पेशानी को बोसा दिया, कहा लोगों गवाह हो जाओ मेरी निगाह देख रही है वक्त का इमाम बनने वाला, और दुनिया इसके इल्म से इस्तेफादा कर, ये 8 साल की उम्र में पेशन को भी कर दी।
तवाफ के दरमियान में ख्वाब भी देखा इमाम अबू हनीफा ने। अभी तो तालीम हासिल करने गई नहीं, अभी तक इब्तदाई मंजिल है। ख्वाब देखते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक में हड्डियां नजर आ रही हैं और उन हड्डियों का आप रोक चबा कर रहे हैं। ख्वाब से बेदार हुए, रोने लगे, कितना खतरनाक, कितना भयानक ख्वाब था। डर के मारे किसी से जिक्र ही नहीं किया, जिससे कहूंगा तो कहीं ऐसा ना हो कि मुझ पे फतवा लगा रहे कि तेरा ईमान कमजोर है। इसलिए कि हदीस पाक है कि अंबिया के जिस्मों को मिट्टी दिखाती तो हुजूर की कब्रों में हड्डियां कैसे, जिसमें सलामत बाजाहिर नजर नहीं आ रहा, हड्डियां दिख रही है, तो गोश्त कहां गया आपका, पोस्ट कहां गया? तो आपने जिक्र ही नहीं किया। यहां तक कि जब बड़े हुए और इल्म के हुसूल के लिए आपने सफर शुरू किया तो वक्त के बहुत बड़े ताबई, जलील कद्र ताबई, जो अनस इब्न मालिक के शागिर, हजरत अब्दुल इब्न उमर के शागिर, उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका से जिन्होंने इल्म हासिल किया, उनका नाम था मोहम्मद इब्न सिरिन रहमतुल्लाह, उनकी बारगाह में गए। मोहम्मद इब्न सिरिन की एक खासियत थी, अल्लाह ताला ने ख्वाबों की ताबीर का बड़ा अजीम इल्म अता किया, उनसे इल्म हासिल किया। और जब उनसे रुख्सत होने लगे तो मोहम्मद इब्न सिरिन मुस्कुरा के कहते हैं, अबू हनीफा जा रहे हो, नुमान, नुमान नाम था आपका, वो ख्वाब नहीं पूछोगे जो बचपन के आलम में देखा था? आपका जिक्र नहीं करो? आप रोने लगे। उस्ताद मोहतरम आपको कैसे पता? कहा अल्लाह ने मुझे इल्म दिया, सरकार के सदके में इल्म मिला। ऐ नुमान, ऐ अबू हनीफा, खामोखा तुम जो है परेशान हो रहे थे, वो ख्वाब बड़ा मुबारक है और उसकी ताबीर ये है कि रसूलुल्लाह के बिखरे हुए दीन को और जो सरकार पे तोहमतें लगाई गई उन तोहमतों को जुदा करके बिखरे हुए दीन को तुम जमा कर दो। और आज जो दीन आया बिल्कुल खालिस इमाम आजम अबू हनीफा ने हम तक पहुंचा। फिर आप कपड़ों की तजारत करने लगे। जब एक मरतबा गुजर रहे हैं अपनी दुकान पे बाजार की तरफ तो हजरत इमाम हम्माद रजी अल्लाह तआला बैठे, इशारा किए करो, ऐ नौजवान क्या करते हो? तो तजारत करता हूँ, कपड़े का ताजिर हूँ। अब बहुत पैसे वाले थे, गरीब नहीं थे, बहुत बड़ी तजारत थी आप। कहा तुम्हारी पेशानी पे तो मैं इल्म देख रहा हूँ, किस लाइन में चले गए तुम? अल्लाह को तो तुमसे एक बहुत बड़े अपने दीन का काम लेना है। बस ये चंद जुमले का है, दुनिया की मोहब्बत दिल से यख्तलक खत्म हो गई, दुकान को छोड़ दिया, हजरत हम्माद की सोबत में आए, इल्म हासिल करना शुरू किया। अरसा दराज तक पढ़ते इमाम आमश से पढ़ा। इमाम आमश उस वक्त बहुत बड़े मुहद्दिस थे, लाखों हदीसें, हजारों हदीसें जबान तक होती। इमाम अबू हनीफा उनसे पढ़ रहे हैं, मगर उसी जमाने में स्वयं क्या आलम था। इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह एक मरतबा बैठे हुए अपने मुस्तन पर कुछ एक साहिल आता है, सवाल पूछता है, ये सवाल है। इमाम अहमद ने कहा ला अदरी, मैं नहीं जानता। अच्छा, हमारे इम्मत की खासियत होती थी, आज के नाकेबत उन्देश मौलवियों की तरह नहीं होते, कुछ बात इल्ला माशाल्लाह सबको तो की नहीं कह रहा हूँ मैं, अक्सर ये भी हाल है कि मसला नहीं भी मालूम तो खींचतान के दौलत से अकल के दौड़ा घोड़ा दौड़ा के बता देंगे। अम्मा का ये हाल नहीं था, अम्मा का ये होता था कि नहीं मालूम तो साफ कह देते ला अदरी। क्यों? उनके पेशे नजर रसूलुल्लाह की हदीस थी, आका ने फरमाया कि जिसको इल्म हो वो इसका इजहार करे और जिस चीज के बारे में उसे ना मालूम हो तो साफ कह दे ला अदरी, मैं नहीं जानता। ये कहना भी इल्म है, गलत नहीं है। मौला अली मिंबर पे बैठे हुए आपने फरमाया पूछो मुझसे जो चाहो पूछ लो, ऐसा खड़ा हुआ एक सवाल किया, आपने कहा इसके बारे में मैं नहीं जानता। और उसने कहा आपको क्या है मेंबर पे बैठने का? आपने फरमाया मैं इल्म के साथ मेंबर पे बैठा हूँ, जहालत के साथ बैठता तो इस मेंबर पे नहीं बल्कि मैं हवाओं में और उस पर बैठता, यानी कुछ भी ऊट पर ढंग फेंकता रहता, मैं तो इल्म की सबक पे बैठा हूँ। इमाम अबू यूसुफ काजी थे, इमाम अबू हनीफा के शागिर थे, बादशाह उनको तनख्वाह देता था, जब दीनी मसाइल में बड़े बड़ों की गाड़ियां अटक जाती इमाम अबू यूसुफ की तरफ रुजू करता। इमाम अबू यूसुफ से किसी ने मसला पूछा, आपने कहा लादरी मैं नहीं जानता। उसने कहा आपको क्या हक है कि आप बैतुल माल से इतनी इतनी तनख्वाह लेते हैं और लादरी कहते हैं? आपने कहा इल्म की बुनियाद से जवाब देता हूं तो तनख्वाह देता हूं, जहालत की बुनियाद पे जवाब देता तो इससे ज्यादा तनख्वाह क्या पूरा खजाने भी कब्जा कर लेता। तो लादरी कहने में शर्म नहीं चाहिए अबू हनीफा को। उन्होंने कह दिया साहब इमाम अहमद ने ला दी। अभी इमाम अबू हनीफा पढ़ रहे हैं, तालिब इल्म ही पढ़ो रहे, खड़े होते हो उस्ताद मतलब इजाजत हो तो इस सवाल का जवाब दे दे। अगर अबू हनीफा नुमान तेरे पास जवाब है तो दे दे। आपने जवाब दिया, जवाब बिल्कुल सही था। इमाम अहमद मुतासिर ने कहा वाकई ही जवाब है तुम दे रहे, लेकिन ये तो बताओ
नुमान पढ़ते तुम मुझसे हो, ये चीजें तुमने कहां से अकड़ की? कहा हुजूर आपसे जो हदीसें सुनी मैंने उसी से ये मसला निकाला है। हदीस तो आप ही से सुनी है। कहा कौन सी हदीस? आपने 10 हदीसें तिलावत की। कहा ये 10 हदीसें मैंने आप ही से सुनी और इन 10 हदीसों से निचोड़ करके, इससे इस्तनबात करके, इस्तदलाल करके ये मसला मैंने 10 हदीसों से ही निकाला। जब इमाम अहमद ने सुना अपने सानों पे हाथ पार रखा, नुमान खत्म, खुदा की कसम तुम जो है हम तो अत्तार है और तुम तबीब हो, यानी आज के लिए उन्होंने बोलू हम मेडिकल फार्मेसी चला रहे, डॉक्टर तुम हो। डॉक्टर मेडिकल की फार्मेसी चलाने वाले में क्या फर्क होता है? दवाएं ज्यादा उसके पास होती है जो मेडिकल फार्मेसी चलाता है, लेकिन उसको ये पता नहीं होता कौन सी दवा कब देना है और कितनी पावर में देना है। डॉक्टर के पास दवा कुछ नहीं होती, लेकिन पता सब कुछ उसी को होता है, कितनी दवा देना है, कब देना है और कितने पावर में देना है। तो बता दिया कि तुम मुहतिसी नहीं हो बल्कि अपने वक्त के कौन हो? फकीर। यही वजह है कि ऐसे ऐसे शदीद और ऐसे ऐसे गहरे मसाइल जिस पर लोगों की अकलें काम नहीं करती थी, इमाम अबू हनीफा चुटकियों में उसको हल कर दिया। इमाम अबू हनीफा के शागिर्दों में आते थे इमाम वकी, शागिर्दर शागिर्द, अभी नाम सुना था आपने। तकरीबन 17 तुरुक वो है कि जिस तुरुक की बुनियाद पर इमाम बुखारी के दादा और परदादा उस्ताद है इमाम आजम अबू हनीफा, इमाम बुखारी। आज लोग उस्ताद को छोड़ के शागिर्द की तरफ रुझू करते हैं, एक फिरके ने मिजाज बना लिया भाई सिर्फ बुखारी, हालांकि इन बेचारों को मालूम नहीं कि मुहद्दिस और फकीह का फर्क क्या होता है। तकलीद फकीह की जाती है, मुज्तहिद की जाती है, मुहद्दिस से सिर्फ हदीसें ली जाती है। अबू हुरैरा से हम हदीसें लेते हैं लेकिन उनको फकीह नहीं कहा गया। फकीह कौन सा आबी थे? अब्दुल्लाह इब्ने मसूद, अब्दुल्लाह इब्ने उमर। फतवा देने का इख्तियार इनको था, हजरत उमर ने अपने जमाने में फरमाया अब्दुल्लाह इब्ने मसूद से फतवा लो, माज़ इब्ने जबल से फतवा लो, अब्दुल्लाह इब्ने उमर से फतवा लो, अनस इब्ने मालिक से फतवा लो, अबू हुरैरा से नहीं कहा, जबकि सबसे बड़े हदीस के रावी है। क्यों? सहाबा भी जानते थे हदीस की रिवायत करना और हदीसों को समझना और है। मैं एक छोटी सी मिसाल दे दूं, सिर्फ दावा करके गुजर जाऊंगा, बात इतनी ना रह जाएंगे। जो बहुत इमाम बुखारी का नाम लेते हैं ना, मैं वो जुमला कह दूं कि हम इमाम बुखारी के मुहद्दिसाना सलाहियतों के मुनकिर नहीं, हम मानते हैं कि अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस है, वो मुहद्दिस है लेकिन फकीह नहीं है। फकीह फकीह होता है, मैं दो मिसालें दूंगा फकीह कहते किसको है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बुखारी शरीफ के रज़ात का जब जिक्र किया तो मौला अली से एक हदीस लाते हैं। देखिए कितनी बड़ी, मतलब जुमला भी नहीं मिल रहा, इतनी बड़ी जात है कि मैं बहुत छोटा हूँ, मेरी जबान छोटी है, तो मुहद्दिसीन ने उन पर एतराज़ किया है। मतलब एक बच्चे की बात समझ ले, बड़े बड़े मुहद्दिसीन ने जो इमाम बुखारी पे ताल्लुक से तनकीद की है। रज़ात के बयान में, रज़ात कहते हैं दूध पीने का बयान, दूध से भी रिश्ते आराम हो जाते हैं। मौला अली की हदीस है, हजरत अली फरमाते हैं कि जिस तरह खून से रिश्ते आराम होते हैं उसी तरह दूध से भी रिश्ते आराम होते हैं। खून से क्या होता है? एक तो खूनी रिश्ता होता है, खून के रिश्ते से कोई बहन है तो उससे निकाह नहीं हो सकता, उस लड़की का खून के रिश्ते से भाई है तो उससे निकाह नहीं होगा, और एक दूसरा रिश्ता जो हराम होता है जिससे हुर्मत साबित होती है वो दूध का है। दूध यानी कि जैसे मान लीजिए मेरी वालदा है, मेरी वालदा ने किसी पड़ोस की लड़की को दूध पिला दिया, अब वो मेरी हो गई दूध शरीफ बहन, मेरा उससे निकाह नहीं होगा, वो मेरी बहन की तरह हो गई और मेरी माँ उसकी दूध शरीफ माँ हो गई। जितने रिश्ते खून के हराम होते हैं उतने ही रिश्ते एज इट इज दूध से हराम होते हैं, लेकिन सिर्फ शर्त यह है कि 2 साल के अंदर बच्चे ने दूध पिया, 2 साल के बाद पिया तो फिर रिश्ते हराम नहीं माने जाते। अब इस हदीस की बुनियाद पर इमाम बुखारी ने फतवा क्या दे दिया कि मौला अली कहते हैं कि दूध से भी रिश्ते हराम होते हैं जिस तरह खून से रिश्ते हराम होते हैं, तो कहा अगर एक लड़का और लड़की ने 2 साल की उम्र के अंदर एक ही बकरी का दूध पी लिया तो उनका निकाह हराम है। अब अंदाजा लगाइए, इमाम इब्न हजर अस्कलानी वगैरह बड़े बड़े कई मौलवी ने तनकीद की, कहा कि अगर ये हुक्म मान लिया जाए इमाम बुखारी का, इस हदीस से जो इन्होंने समझा है इस पे बहुत बड़ी उन्होंने लर्जिश हुई है उनसे, अगर ये मसले को मान लिया जाए तो कोई रिश्ता मुहक्कक और मौतबर नहीं रहेगा। मिसाल के तौर पे मोहल्ले में एक भैंस का दूध कई जगह बटता है, पड़ोस की लड़की भी वही दूध पी रही है, आप भी दूध पी रहे हैं और बाद में वही पड़ोस से रिश्ता हुआ, शादी हो गई तो हराम हो गया। तो आइमा कहते हैं कि इमाम बुखारी ने यहाँ बहुत बड़ी लर्जिश हो गई,
जो उन्होंने दूध को जानवरों के दूध पे कयास कर लिया, भाई यहाँ इंसान का दूध मुराद है, जानवर का दूध मुराद नहीं है। तो जब फुकाहत ना हो तो फिर क्या होता है, कंफ्यूजन होता है। यही वजह है कि जानवर का दूध पीने का हुक्म है, एक कौम वो है जो मुझ पी रही है, क्योंकि फुकाहत नहीं है, और उसी की पैरी में एक गाय का पी रहे, एक ऊंट का पी रहे। हदीस पे गौर नहीं कर रहे कि चीन को, और दलील बुखारी में है, एक कबीले उरैना के लोग आए, उन्होंने कहा गाय का ऊंट का जब पेशाब पियो दूध पियो। अबे ये भी तो आगे कि वो मुनाफिक थे, तो पता चला मूत पीना मुनाफिकों की गिजा है, मोमिनों की गिजा नहीं है। ये नहीं समझ पी रहे घटा कर पी रहे। तो फकीह और इसमें बहुत बड़ा फर्क होता है। इमाम बुखारी के उस्ताद है यही अपने मई, यही अपने मई, इनके उस्ताद है हजरत इमाम वकील ने जरा, इनके उस्ताद है अब्दुल्ला इब्ने मुबारक, और इनके उस्ताद है इमाम आजम अबू हनीफा। यही अपने मईन का आलम क्या है, जरा तादील में फन रजाल में उनका क्या मयार है। जब उनका इंतकाल हो रहा था, मैं दो फजीलत बता रहा हूँ यही अपने मईन की, एक एक मौतीस पे अगर आप बात करें तो घंटों बात करते हैं, वक्त की किल्लत है। यही अपने मईन रदी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम बुखारी के शेख है, बुखारी में बड़ी कसरत से इमाम बुखारी ने उनसे हदीसें ली। दो बड़ी खासियत बता रहा हूँ, जब उनका इंतकाल हो रहा है तो क्या कहते हैं, परवरदिगार जिस रावी पर मैंने जरा की तासुब की बुनियाद पर नहीं की, बोक्स और इलाज की बुनियाद पर नहीं की, तहकीक और इल्म की बुनियाद पर मैंने सलाबी पे जरा की, ए अल्लाह अगर मैंने किसी से जाती तौर पर किसी को मजरू करार दिया, किसी पे जरा किया, किसी को झूठा करार दिया, और अगर इसमें मेरा नफ दाखिल हो तो मेरा खात्मा ईमान पर ना फरमा। मौत के वक्त ऐसा दावा कौन करेगा, अंदाज लगाओ कि वो खुद अपने आप में कितने सिपाही। यही अपने एक तो ये बात होगी, योगे शिकार की बात। फजीलत क्या है मालूम है, जब इंतकाल हुआ तो उसको गुस्ल किस चीज पे दिया गया, उसी तख्त पर गुस्ल दिया गया जिस तख्त पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मौला अली ने गुस्ल दिया। ये आयत है मई की, ये बैठे हुए एक मस्जिद में आगे अपने वक्त एक और मोहती से, इनका नाम है हजरत खलफ इब्ने साली, ये भी बैठे, दोनों मोहती से, दोनों इमाम बुखारी के उस्ताद। एक औरत आती है, सलाम अर्ज करती है, अस्सलामु अलैकुम, आप रसूलुल्लाह की उम्मत के आलिम है, मौलवी से एक सवाल है मेरा छोटा सा, और सवाल ये है कि मैं गुस्ल देती हूँ मैयतों को, मोहल्ले में जो भी खातून मर जाती है मैं उसको गुस्ल देती हूँ, मैं गुस्सा लूँ। अभी हाल ही में पड़ोस में एक मैयत हो गई है, उससे मुझे गुस्ल देने के लिए बुलाया गया, लेकिन मजबूरी है कि मैं हाइजा हूँ, नापाकी की हालत, मावरी के अयाम चल रहे हैं, और ये मेरे साथ पहला इत्तेफाक हो रहा है कि ऐसे हालत में मुझे मैयत के गुस्ल के लिए बुलाया गया, तो मैं खुद नापाक हूं, तो क्या मैयत को मैं गुस्ल दे सकती हूँ या नहीं दे सकती, ये मेरा सवाल है। दोनों इमाम एक दूसरे को देख रहे हैं, हजारों हदीसों के हाफिज़ हैं। मैंने कहा ना इमाम बुखारी के उस्ताद है, तो क्या आलम होगा इस हल में हदीसों, कहते हैं आपके पास कोई इसका जवाब है। पता चला हर जवाब हदीसों में तो होता है, लेकिन सबका फहम वहां तक नहीं जाता, जब मौदीसों का फहम नहीं जा रहा तो फटीचरों का जा रहा। इमाम बुखारी के उस्ताद का दिमाग काम नहीं कर रहे हैं, तो बेआईनी हर चीज हदीस में आपको नहीं मिलती, हदीस में खोजना पड़ता है। देखिए एक होता है समंदर के अंदर कीमती जवाहिर तो है, लेकिन उन जवाहिर को चुन के वही ला सकता है जो गोताखोर अच्छा हो, आप नहीं ला सकते। तो समंदर की तह में हीरे जवाहरात तो है, मोती तो है, लेकिन आप बोले मैं मोती लाऊंगा, मेरा बाप वापस ही नहीं आएंगे, और आएंगे तो तैरते हुए नहीं, ऊपर टहलते हुए आएंगे। कौन जाएगा मोती लाने, जो फन का माहिर हो, जो गोताखोर हो। फकीर जो है वो गोताखोर है, जो अंदर की समुंदर की, समुंदर में सब कुछ है, समुंदर में, हम समुंदर के सब कुछ ना होने का इनकार नहीं कर सकते, हम कहते लाने वाले में सलाहियत चाहिए जो आप में नहीं है। या ये अपने माइन ने हजरत अपनी तरफ देखा, कहा इसका जवाब आपके पास कर ले, मेरे पास कोई हदीस रसूलुल्लाह की तरह से नहीं कि जिसमें हुजूर का कोई फरमान हो कि हाइजा औरत मैयत को गुस्ल दे या ना दे, कुछ भी नहीं मालूम। तो उतनी देर में एक वक्त के फकीह आए, वो फकीह थे, वो मौद्दिस तो थे ही, अच्छा मौद्दिस पहली सीढ़ी है, उसके बाद फकीह है, बिना हदीस के कोई फकीह नहीं हो सकता। तो वो फकीह का नाम था अबू सौर, दोनों ने कहा कि फकीह इनसे पूछो, और जो कुछ ये जवाब दे हमें भी बता दे। तो खातून गई का हुजूर ये सवाल है, तो बेसाख्ता बगैर तवक्कुफ किए, बगैर इंतजार के फौरन कहते जाओ गुस्ल दे सकती हो, जाइए तुम्हारे।
ये दोनों आइम्मा तौले थे, जल्दी जवाब दिया, सोचा भी नहीं कुछ दिया, ये दलील पे कोई हदीस बयान नहीं की। यहाँ भी एक जहन लेके, अगर बाज औकात इमाम कोई हदीस का जिक्र ना करे इसका ये मतलब नहीं जो कयास है उसके पास हदीस होती है वो बताना जरूरी नहीं समझता। तो कुछ लोग कहते हैं इमाम अबू हनीफा का ये मसला कहां से है, अरे वो हदीस इमाम अबू हनीफा के पास थी हमें नहीं मालूम, तो इसका मतलब नहीं जो मसला कयासी थे, हदीस थी इमाम अबू हनीफा हमें नहीं पता, हमें उसका इलम जाहिल इल्म थे उनको उन्होंने बताया, वो वाकिफ थे उससे, हमें लिए हमारे लिए क्या दे दिया, सिर्फ पूरा एक निचोड़ कर बना के दे दिया, जूस बनाने वाले ने बेहतरीन जूस डाला, ये नहीं बताया तुम मसाले मैंने कौन से मिलाए, तो कह रहा तुम समझ के करोगे क्या, तुम्हारे पल्ले कुछ पड़ेगा नहीं, जूस पीने से काम रखिए देना, समझ रहे ना। तो बहरहाल वो थोड़े लपके हजरत अबू सौर के पास कहा, आपने जो जायज का फतवा दिया इसकी तारीफ किया, कहा वही हदीस से मैंने जवाब दिया जो हदीस तुम खुद रिवायत करते हो, बल्कि वो तुम्हारी ही सनद से रिवायत मुझ तक भी पहुंची, कौन सी हदीस जो हम रिवायत करते हैं हमें नहीं मालूम, कहा क्या तुम ये रिवायत नहीं करती कि उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला ना फरमाती हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में मौतकिफ होते और उस वक्त हुजूर को सर धोने की हाजत होती, सरकार चाहते कि उनके सर पाक को मैं धो दूं, तो आप अपनी मस्जिद के खिड़की से सर बाहर निकाल कर कहते हैं आयशा मेरा सर धो दो, तो मैं अर्ज़ करती या रसूलल्लाह मैं तो हायसा हूँ, कहते तेरा है तेरे हाथ में नहीं है, मैं हुजूर के साथ खाना तनावल कर रही होती और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोश की चाप चाप बोलते ना, आप क्या भी चाप ही बोलते हो, चाप जो तनावल फरमा रहे होते तो पहले मैं किसी गोश की बोटी को उठा देती बड़ी सी और मैं उसको तोड़ती भी, सरकार मेरे हाथ से ले लेते और हुजूर अपने दंदाने मुबारक वहीं लगाते बतौर मोहब्बत जहां मेरे दंदाने मुबारक मेरे दांत लगे, गोया मेरे लवाब और हुजूर का लवाब मिल जाता। मैं कहती यार रसूलल्लाह आप गोश्त के टुकड़े को ना खाएं, मैं तो हायजा, हुजूर फरमाते तेरा है तेरे मुंह में थोड़ी है, तो पता चला है इसका ताल्लुक हाथ से नहीं है, है इसका ताल्लुक मुंह से नहीं है, एक मखसूस मकाम से ताल्लुक है, वो जगह नापाक है, हाथ का काम यहाँ पर नहीं है, उसको देना हाथ का काम है। तो जब ये हदीस में हुजूर की हदीस में आदत आयशा की हदीस में है कि हुजूर का सर भी धुला देती थी और सरकार ने वाले तौर पर कहा कि तेरा है तेरे हाथ में नहीं, इस हदीस की बुनियाद पर मैं फतवा देता हूँ कि ये मैयत को गुस्ल दे सकते, जैसी हजरत ये आई अपने महीनों दोनों सुबह तो उन्होंने अपने जानों पे हाथ मारा था, हम कहां छूटे ये चीज हमसे कैसे, और उन्होंने फिर वही जुमला कहा जो इमाम अबू हनीफा के इमाम अहमद ने कहा था, हम दवा बेचने वाले हैं डॉक्टर तो आप लोग। ये फकाहत का आलम था, फकाहत और होती है जैसे कि मैं कर रहा हूं, यही वजह है कि इमाम आजम के अगर आप वाकयात की गहराई में जाए ऐसे ऐसे मसले हल किए छुट्टियों में, बड़े बड़े मौती के बस की बात नहीं, आपके जमाने का बादशाह मंसूर बड़ा जालिम बादशाह और किसी ने बाद में आपको शहर देके शहीद किया, अब विशाल का जिक्र में मैं थोड़ा बता दूंगा कि किस सबब से आपकी शहादत हुई। मंसूर सरफिरा बादशाह अपनी बीवी के साथ बैठा है, बाजार में बीवी ने कुछ ऐसा जुमला बोल दिया जो उसको बुरा लगा, गुस्से में आया और बस गुस्से में कह दिया कि मगरिब तक सूरज गुरु होने से पहले मेरी हुकूमत से निकल जा, अगर सूरज गुरु होने से पहले मेरी हुकूमत के हुदूद से बाहर ना निकली तो तुझ पे 3 तलाक और अगर पकड़ी गई तो कत्ल कर दूंगा, अब निकल दो यहां से। तो आई और बड़ी परेशान हुई, वजीरों को तलब किया और कहा कि वक्त ज्यादा आई, सुबह का वक्त था, सुबह सुबह बस उठे थे और वो बातचीत में झगड़ा हो गया अब मंसूर का उसकी बीवी का, कहा कि हुकूमत तो इतनी बड़ी है कि कई दिन सफर करो तो उसकी हुकूमत की सरहद खत्म नहीं होती, और मंसूर ने कसम खा ली, बादशाह ने खलीफा ने कसम खा ली कि सूरज गुरूब होने से पहले मेरी हुकूमत के हुदूदों से निकल जा, सरहदों से निकल जा, ना निकली तो 3 तलाक और पकड़ी गई तो तुझे कत्ल कर दूंगा, अब जान भी बचाना है और तलाक ना हो इसको भी रोकना है, कोई हल बताओ। बड़े बड़े वज़रा जो थे वो खामोश, कोई जवाब नहीं। बात तो सही है, अगर तेज रफ्तार कितना ही तेज रफ्तार घोड़ा हो उस पर बिठा भी दिया जाए तो बादशाह की हुकूमत इतनी फैली भी है कि तू इस सड़क को पार नहीं कर सकती, तुझे तो सिर्फ सुलेमान अलैहि सलाम का तख्त ही ले जा सकता है और वो आने से राज। एक वजीर ने कहा वो इमाम आजम अबू हनीफा रजी अल्लाह तआला ने मौत की कहा इस मसले का जवाब अगर किसी के पास है तो इमाम आजम के पास है, उनके पास जाए। मलका आलिया ने पालकी बुलाई, इमाम आजम के घर हाजिर होती है,
सलाम अर्ज किया का हुजूर ऐसा ऐसा मसला है, मैं आपके पास आई, बस अब आपसे उम्मीद है, आप मुस्कुराए का फिक्र मत करो, ना तलाक होगी ना कत्ल की जाओ। सोचा नहीं, माथे पे हाथ नहीं लगाया। अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक कहते हैं आपके शागिर्द और इमाम बुखारी के दादा उस्ताद इमाम आजम के जवाब देने की सूरत का आलम यह था, तलाक देने का आलम यह था कि अगर एक लोहे का खंबा हो और अगर आप उसको सोने का साबित करने आए तो ऐसे तलाक दे कि लोग उसको सोने का तस्दीक कर दे। और अकबर दानिश का आलम यह था इमाम मोहम्मद इब्ने आसिम ने सब इमामों के अकवाल है, फर्नीचरों के अकवाल नहीं सुना रहा हूं। इमाम मोहम्मद इब्ने आसिम फरमाते हैं कि अगर रूए समी की सारी अकल को जमा कर दिया जाए, जितने दानिश्वर हैं, जितने आलिम हैं, जितने फाजिल हैं, जितने मुहक्किक हैं, जितने मुफक्किर हैं, सब की अकल को जमा कर दिया जाए तो इमाम आजम की अकल निस्फ है, और निस्फ अकल को अल्लाह ने पूरी दुनिया में बांट दिया। इतनी अकल है इमाम आजम, ना घबराऊंगी, ना कत्ल की जाऊंगी, ना तलाक होंगी, बैठो आराम से। अपनी बीवी को बुलाया था, मलका आलिया को खिलाओ पिलाओ, खातिर तवाजे करो, ये हमारी मेहमान। थोड़ी तसल्ली हुई मलका आलिया को। जोहर का वक्त हुआ, इमाम आजम पास ही बाजू में मस्जिद थी आपकी ही तामीर करता, मस्जिद में गया, नमाज पढ़े, नमाज पढ़ के आए, ये कहती हुजूर वक्त हो गया, जोहर हो गई, अगर मगरिब का मतलब ज्यादा नहीं रहा, असर के बाद मगरिब है, सूरज गुरूब हो गया, बादशाह के सिपाही मुझे तलाश कर रहे होंगे, बादशाह ने अब तक तो अपने सिपाहियों को फैला दिया होगा कि ढूंढो मलका को। उसने कहा अगर पकड़ी गई तो कत्ल करूंगा और तलाक दी, तो हुजूर कुछ करामत दिखाए, करामत से मुझे गायब कर दे। आपने फरमाया कोई करामत की जरूरत है, इत्मीनान से आप खाइए पीजिए आराम से। असर किया था, आप फिर गए मस्जिद में नमाज पढ़े, फिर वापस आए। अब बेगम आलिया जो है बेगम का मलका का ब्लड प्रेशर हाई हो रहा है, बोले हुजूर अब तक तो आप कुछ कर ही नहीं रहे, बस उठते जाते नमाज पढ़ते और वापस आ जाते, कुछ कर ही नहीं रहे, ना सवारी के इंतजाम, ना कोई करामत, ना कोई ताकत, ना कोई दुआ, कुछ नहीं, बस हो जाएगा, कब तक तसल्ली पे काम चलेगा। सरकार कुछ तो कीजिए, मैंने कहा ना मेरा वादा है कि न कत्ल की जाऊंगी न तलाक, बादशाह तुम्हें बाखुशी अपने महल ले जाएगा और इज्जत के साथ। अब मगरिब का वक्त करीब आए, अब बेगम दौड़ते रहे, हुजूर मगरिब का वक्त करिए, बस सूरज गुरूब होना चाहता है, आपने अपने गुलाम को आवाज दिखाई, जा रहा हो राजा के सिपाही ढूंढ रहे होंगे खलीफा के, उनको जाके कहना कि मलका जो है नुमान इब्ने साबित के घर में छुपी हुई है, और सोने से ही रह गया था, यानी बचाए इसके, कम से कम छुपी भी तो थी, तलाश हो रही थी, सिपाहियों कब तक मिली तो नहीं, उनका गुमान भी नहीं गया था कि मलका जो इमाम अबू हनीफा के घर पर छुपी होंगी, अब खुद ही खबर दिलवा रहे। और रोने लगी, कहा हुजूर आपने तो मेरे साथ गद्दारी की, आप तो कह रहे थे वादा है कि ना कत्ल की जाऊंगी ना तलाक होंगी, और आप खुद ही आप मुखबिरी कर रहे हैं, आप मैंने वादा किया है, अबू हनीफा का वादा पक्का है, घबरा जाओ, बादशाह तक खबर जानी चाहिए। गुलाम पहुंचा, उसने चंद सिपाही तलाश कर रहे थे, पूछा कहा मलका को ढूंढ रहे हो, कहा जाओ अपने बादशाह को खबर दो, खलीफा को खबर दो, वो हमारे आका अबू हनीफा के घर छुपी। बादशाह को खबर दे तो बड़े जलाल में आया, अभी तक गुस्से आया कि अबू हनीफा ने पता दिए, अबू हनीफा को भी सजा। गुलाम से कहा कि देख, जब बादशाह को आते हुए देखे तो फौरन मुझे आवाज दिया, दरवाजे में खड़ा कर उसने देखा दूर से, बस बादशाह आ रहा था, हुजूर बादशाह नजर आ रहा है। आपने कहा मलका आलिया बुरका पहनिए, फौरन चलिए, बुरका पहनाया, बाजू में मस्जिद की मस्जिद में लाके बिठा दिया। बादशाह आया, कहा है मलका, कहा मस्जिद में, कहा इसको कत्ल करो, और अब तो तलाक भी होगी, कत्ल करो, कहा बादशाह तू इसको कत्ल नहीं कर, और तलाक भी नहीं, कहा वो कैसे, अपनी कसम को दोहरा, तूने कसम खा के कहा कि अगर तू गुरूब होने से, सूरज गुरूब होने से पहले मेरी सरहद से नहीं गई तो कत्ल भी करूंगा, तलाक भी वाकई होंगी, अब तू ये बता कि जिस जगह ये बैठी क्या ये तेरी हुकूमतों की सरहदों में आता है, ये तेरी हुकूमत है, ये तो अल्लाह का घर है, यहाँ अल्लाह की हुकूमत है, अगर तू दावा करता है तो मुल्क ही रह खुदा। बस बादशाह ने जैसे सुना कदमों में गिर गया, कहा सरकार यहाँ मेरी हुकूमत है, ये तो अल्लाह की हुकूमत हो गए, कहा जा न तलाक हुई ना तू कत्ल कर सकता, अपनी बीवी से राजी होने और ले जा। कहा खुदा की कसम है नुमान, जब तक आप है लोग इसी तरह फला पाते, हम कितना ही मुश्किल से मुश्किल पेचीदा मसला कर ले, जब तक आप है वो मसले मसले, आप मसलों को यूं हल करते। और एक शख्स आता है आपके पास बतौर इम्तिहान, आए जरा अबू हनीफा के इल्म को देखे, भाई शागिर्द बैठे हुए, कहता है अबू
हनीफा एक सवाल है मेरा, कहा पूछिए। कहा उस शख्स के बारे में आप क्या कहते हैं? एक शख्स के बारे में फतवा लेने आया हूं, एक शख्स ऐसा है कि जो मुर्दार खाता है, देखे गवाही देता है, जिसको देखा नहीं उसकी गवाहियां देता है उस बारे में, अल्लाह की रहमत से भागता है, मौत का खौफ नहीं, जन्नत की लालच नहीं, जहन्नम का डर नहीं, बिना रुकू और सुजूद की नमाज पढ़ता है, ना सजदा करता है नमाज में, ना रुकू करता है और कहता है नमाज पढ़ लो, अजीब नमाज है, ऐसे शख्स के बारे में आपका क्या ख्याल है? आपने अपने शागिर्द को फरमाया बताओ इस शख्स के बारे में तुम क्या कहते, फितने को पसंद करता है, ये भी फितने को पसंद करता है, बड़ी मोहब्बत है फितने से, मोहब्बत करता है, क्या बताओ इस शख्स के बारे में क्या मोहब्बत, हमने बिना गौर फिक्र किए एक जबान यक जबानों के कहा हुजूर ऐसा शख्स बदतरीन काफी, बिन देखे गवाही देता है, अल्लाह का खौफ नहीं जिसको, जहन्नम का डर नहीं है, जन्नत की लालच नहीं, मुर्दार खाता है, बिना रुकू सुजूद की नमाज पढ़ता है, अल्लाह की रहमत से भागता है, ये तो इतना ही बदतरीन शख्स है हुजूर, मुसलमान मोमिन नहीं। आप मुस्कुराए का ये तो अल्लाह का बहुत बड़ा वली है, जाओ फतवा ये कि अल्लाह का वली है, कैसे वली है, समझा? सुनो, बिन देखे जो गवाही देता है वो रब तबारक व तआला है, रब को देखा नहीं गवाही देता है, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, गवाही देता हूं मैं कि अल्लाह है, जबकि हालांकि रब को देखा है। मुर्दार जो खाता है वो मछली है कि उसको जबा करता ही नहीं, मरी भी लाता है, मरी भी खा लेता है, मुर्दार वो है, बिना रुकू और सुजूद की जो नमाज पढ़ता है वो नमाज है, जनाजा है, जब भी किसी मोहल्ले में किसी की मैयत होती जनाजा कभी नहीं छोड़ता, और जनाजे में ना रुकू करता है ना सुजूद करता है, नमाज जनाजा, और फितने को पसंद करता है, कुरान ने औलाद को फितना कहा, औलाद से बड़ी मोहब्बत करता है, और रहा ये कि अल्लाह की रहमत से भागता है, बारिश अल्लाह की रहमत है, बारिश होती है, बारिश में भीगता नहीं है, भाग जाता है, बारिश में भीगता नहीं है, अल्लाह की रहमत है, और कहा कि क्या था कुछ रह गया, हाँ, जहन्नम का खौफ नहीं इसलिए कि अल्लाह को गफूर रहीम जानता है, ये गुमान रखता है कि अल्लाह उसको जन्नत ही अता करे, और जन्नत की लालच इसलिए नहीं कि दीदारे खुदा का मुतलाशी है, जन्नत की लालच नहीं, और खौफ इलाही इसलिए नहीं कि वो कहता है मौला जब तुझ पर ईमान लाया, तुझ पर और तेरे रसूल पर ईमान है, तो यकीनन तेरी रहमत जो है वो गजब पर गालिब है, तू बख्शीश ही फरमाने वाला, इस बुनियाद पे रब से डरता है, ये तो अल्लाह का वली है। उसने कहा अबू हनीफा आपने सच कहा, यकीनन आप वक्त के बाद, तो मैं कर रहा हूं कि ये फुकाहत का मामला होता है, फकी और होता है, मौती और होता है, हदीस होती है, लेकिन हदीस का फहम अलग चीज है। इमाम अहमद इब्न हंबल जब इमाम शाफई से पढ़ने गए, अच्छा इमाम शाफई कौन है, इनका तारुफ बता, ये भी अजीब इत्तेफाक है, जिस दिन इमाम आजम अबू हनीफा का इंतकाल हुआ उसी दिन इमाम शाफई के पैदा हुए, एक इमाम जा रहा है और दूसरा इमाम आ रहा है, इमाम से जमीन खाली है, और दूसरा मैं बता दू इमाम आजम का यह मकाम, मैंने अर्ज किया कि इमाम शाफई किसके शागिर्द है, इमाम मालिक के भी शागिर्द थे और भी वो अइमा, लेकिन उनमें जो सबसे ज्यादा जिनसे उन्होंने पढ़ा वो इमाम मोहम्मद के शागिर्द, अब इमाम मोहम्मद की शागिर्दी में इमाम शाफी कैसे आए, जितने अइमा है सबके दादा परदादा उस्ताद इमाम आजम अबू हनीफा, सबके ज्यादा, और इमाम शाफी फरमाते हैं कि तमाम फकीहों के बाप का नाम नुमान इब्न साद, अगर इमाम आजम अबू हनीफा ना होते तो वह जमीन पर कोई फकीह पैदा ही ना हो, सबके बाप इमाम अहमद इब्ने हंबल, इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह, इमाम मोहम्मद के जो है शागिर्द ऐसे बने कि इमाम शाफई जिनका नाम है मोहम्मद इब्ने इदरीस, मोहम्मद नाम है वालिद का नाम इदरीस है, इनके वालिद इदरीस का इंतकाल हो गया, आपकी वालदा ने इमाम मोहम्मद से निकाला, उस वक्त कमसिन थे इमाम शाफई रहमतुल्लाह, तो सौतेले बाप थे इमाम मोहम्मद, अपने सौतेले बाप से पढ़ा, और इमाम मोहम्मद किसके शागिर्द है, इमाम आजम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु अन्हु, ये सिलसिला कलाम है, और इमाम शाफई उस्ताद है इमाम अहमद इब्ने हंबल के, इमाम अहमद इब्ने हंबल ने मुहद्दिस होने के बाद फुकाहत का इल्म फिक्ह का इल्म इमाम शाफई रहमतुल्लाह से हासिल किया, और इमाम अहमद इब्ने हंबल की फजीलत पे सिर्फ एक बात अर्ज कर दूं, गौसे आजम शेख अब्दुल कादिर जिलानी उनके मुकल्लिद है, अंदाजा लगाइए ये सिलसिला है तो क्या आलम होगा हमारे,
इमाम अहमद इब्न हम्बल से किसी ने पूछा कि फकी कौन है, फतवा देने का हक किसे है। याद रखिए, फतवा देने का हकीकी हक मुज्तहिद को है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आज जो फतवा देता है उसको भी मुफ्ती कहते हैं। बाहर शरीयत में अल्लामा अमजद अली अलैहि रहमतुल्लाह ने बाकायदा ये बात लिखी है, फतवा रफीए भी आला हज़रत ने इसका जिक्र किया और भी मुहद्दिसीन उलमा ने जिक्र किया है कि हकीकी फतवा देने का हक फकी को है, फकी को ही मुफ्ती कहा जाता है। अब आज जब वो हम जिनको मुफ्ती कहते हैं, ये दर हकीकत वो मुफ्ती नहीं है जो फतवा देने का जो अहल है, बल्कि ये मुफ्ती नाकिल किसे कहा जाता है, जो मुज्तहिद का कौन नकल कर देते हैं, फला मुज्तहिद की ये राय है, खुद इज्तिहाद और खुद तहकीक की सलाहियत नहीं रखते, लेकिन हकीकी जो वो है। इमाम अहमद इब्न हम्बल से पूछा उसको किसने लिखा, नीचे लो इसको, इब्न कय्यम जौसिया ने अपनी किताब इलामुल मौकीन में लिखा है। इमाम अहमद इब्न हम्बल से किसी ने पूछा कि फकी कब फतवा देने का है, तब वो फकी होता है और फतवा देने का है, तो कहा कि उसको रसूलुल्लाह की बड़ी कसीर हदीस है यार, कहा अगर 1,00,000 हदीसों का हाफिज हो तो क्या वो फतवा दे सकता है, फरमाया 2,00,000 हदीसों का हाफिज हो तो फतवा दे सकता है, फरमाया नहीं, कहा 3,00,000 हदीसों का हाफिज हो तो फतवा दे, कहा नहीं, कहा 4,00,000 हदीसों का हाफिज हो तो फतवा दे, फरमाया नहीं, कहा 5,00,000, कहा नहीं, 6,00,000, फरमाया हाँ, जब 6,00,000 हदीसों का हाफिज हो जाए तो आप उसकी सलाहियत और उसको अहल है कि वो फतवा दे। ये होता फकी, 6,00,000 हदीसें याद हो तो फतवा देने का और इश्तिहाद करने की सलाहियत है, और तब इश्तिहाद करता है, उसका मसला उम्मत पर अमल करना वाजिब हो जाता है। इमाम अहमद इब्ने हम्बल कई हदीसों के हाफिज, उनके शागिर्द थे हजरत इमाम आसिम, उनके साहबजादे, माफ कीजिए, इमाम आसिम रहमतुल्लाह फरमाते मेरे वालिद को 6,00,000 से ज्यादा हदीसें याद है। मुस्तद अहमद उनकी हदीस की किताब है, 24,000 से ज्यादा कुछ हदीस उसमें उन्होंने लिखा। इमाम अहमद इब्न हम्बल इमाम शाफई से पढ़ने गए कि भाई इल्म फिक इनसे हासिल करना है, तो इनको अपनी हदीस दानी पे बड़ा फख्र था। इमाम शाफई ने देखा कि ये अपने हदीस दानी पे थोड़ा फख्र करते हैं, तो जब तक ये थोड़ी सी इनमें अकड़ नहीं निकलेगी तब तक ये शागिर्दों की तरह बैठ के इल्म हासिल नहीं करेंगे। तो इमाम शाफई ने उनको समझाने के लिए कि मुहद्दिसाना सलाहियत और है, फुकहाना सलाहियत और है, फकी और होता है, मुहद्दिस और होता है, उनसे एक सवाल किया कि अहमद इब्न हम्बल तुमने बहुत हदीसों को याद किया है, अच्छा बताओ उस शख्स के बारे में क्या फतवा देते हो कि जिसने कसदन जान बूझ के एक वक्त की नमाज छोड़ दी, कसा कर, आपने कहा काफी नमाज, दलील क्या है, कुरान रसूलुल्लाह की हदीस, देखिए हदीस से वो दलील ले रहे हैं, और वह ये भी क्या करते हैं, अल्लाह तआला ने फरमाया, अल्लाह के रसूल ने फरमाया, समझ में आ रहा कुछ भी, अरे भाई पढ़ना और है समझना और है। हदीस पाक है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, कहा क्या हदीस है, कहा सरकार की हदीस है, मन तरक सलात व तामदन फकत कफा, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते जिसने जान बूझ कर एक वक्त की नमाज छोड़ी वो काफिर हो गया। तो मैं इस हदीस की बुनियाद पर कहता हूं कि जिसने एक वक्त की भी नमाज छोड़ी वो काफिर हो गया। इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह सवाल करते हैं, अच्छा अहमद इब्न हम्बल ये बताओ एक शख्स ने जब नमाज छोड़ दी, अब इस हदीस के मुताबिक और तुम्हारे फतवे के मुताबिक काफी हुआ, नमाज छोड़ने के बाद कुफ्र के बाद पछतावा आया, अफसोस हुआ मैंने तो कुफ्र कर लिया, ईमान ही से निकल गया, मैं इस्लाम से खारिज हो गया, और जाहिर इस्लाम को पसंद करता है तो दोबारा इस्लाम में आना चाहता है, तो अब क्या करेंगे इस्लाम में आने के लिए, तो कलमा पढ़े, कलमा उसको इस्लाम में दाखिल कर देंगे। अहमद इब्न हम्बल बताओ जिस वक्त उसने नमाज छोड़ी थी तो नमाज का मुनकिर भी नहीं था, नमाज छोड़ी थी उसने उस वक्त तो न कलमे को छोड़ा न कलमे का मुनकिर था, तो कलमे का जब मुनकिर नहीं था तो कलमे के इनकार की बुनियाद पर तो काफिर नहीं हुआ, तो जिस चीज की इनकार पर काफिर नहीं है वो चीज उसको इस्लाम में कैसे लाएंगी, बात समझ में आ रही है कि नहीं, भाई नमाज छोड़कर काफिर बना ना, कलमा छोड़कर थोड़ी काफिर हुआ कि कलमा पढ़ेगा तो वापस आ जाएगा, तो कलमा उसको कैसे इस्लाम में दाखिल करेंगे, छोड़ी तो नमाज है, कुफर तो नमाज की बुनियाद पर हुआ छोड़ने की, कलमा छोड़ने की बुनियाद पर थोड़ी काफिर हुआ, अब तुम कह रहे कलमा पढ़े तो मुसलमान हो जाएगा, तमाम बात थोड़े घूम गए, अच्छा हुजूर वो नमाज छोड़कर काफिर हो तो नमाज पढ़ ले, तो नमाज जब पढ़ लेगा तो मुसलमान, अच्छा अहमद इब्ने हम्बल नमाज छोड़कर काफिर हुआ, अब काफिर होने के बाद नमाज पढ़ने खड़ा हुआ, तो जब खड़ा हुआ तो हालत जब कुफर में नमाज पढ़ रहा है तो काफिर की नमाज कबूल कैसे होगी,
अभी तो कुफर की हालत है, नमाज तो एक सेकंड का अमल नहीं है, यू किया रहो हो गया बिल्कुल आपका एक वक्त लगता है। इमाम शाफई इमाम अहमद बिन हम्बल बिल्कुल सर चकरा गया, घुटनों के बल बैठे दस्तगोशी करते, कहते उस्ताद यही सीखने के लिए तो आपकी बारगाह में कायमत इतने अम्बल सीखने आए हो, तो ये ना समझो कि हंडा भाड़ा भरा हुआ है, अगर भरा हुआ समझोगे तो फिर डाला क्या जाए। और यही वजह एक बड़ी प्यारी हदीस याद आ रही है कि एक हदीस तो आपने बहुत बार सुनी होगी, तलाबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिमी व मुस्लिमा, आप फरमाते हैं कि इल्म दीन का हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फर्ज है, हर आदमी को इल्म दीन हासिल करना है, कितना जो उसकी नमाज को दुरुस्त कर दे, उसके रोजे को दुरुस्त कर दे, उसकी तिजारत के उसूल को का पता दे दे, यानी अपने जरूरियात का इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर लाजमी और जरूरी है, और फिर ज्यादा गहराई में जाना ये आजीमों का काम है, जो फर्ज किफाया है। लेकिन एक हदीस बड़ी प्यारी याद आई है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि इल्म हासिल कर तुम में से अगर किसी से मुमकिन हो तो वो अपने जूतों को लोहे के जूते बना ले, हालांकि लोहे के जूते कोई पहनता नहीं है, ये समझाने के लिए मुबालगा किया तुमने, इनकी इफादियत और इनकी अहमियत को समझाने के लिए, तुम में से अगर किसी से मुमकिन हो वो लोहे के जूते पहन ले और इनके हुसूल के लिए सफर करता रहे, सफर करता रहे, यहाँ तक के वो जूते घिस जाए खत्म हो जाए, मगर तब भी ये ना समझे कि सब कुछ उसने हासिल कर लिया, यही समझे कि अब भी मैं खाली हूं। तो जब ये सोचता है तो हासिल करता, जिस वक्त इंसान ये सोचता है मैं तो बहुत बड़ा लामा हूं बस खत्म, इसके बाद तो कुछ है ही नहीं, तो याद रखिए कि उससे बड़ा फिर कोई जाहिल नहीं। यही चीज हजरत इमाम अहमद इब्ने हम्बल को समझाना चाह रहे हैं इमाम शाफई, कि अगर सीखने आए हो तो अपने आप को खाली हंडे की तरह समझो, अगर भरा हुआ समझोगे तो फिर मैं क्या डालू। कहो तो अब बताइए कि इस हदीस का मतलब क्या है, ये तो जाहिरी मतलब है तुम जो मौदिसी लेते, हम फकीर वो है जो हदीस पर गौर व फिक्र करते हैं और उसके बातिन को देखते हैं, हम बातिन के मायने अकस करते हैं। याद रखो कि कलमा जो है वो मुसलमान बनाने के लिए जरूरियात दीन में नमाज फर्ज है, लेकिन ईमान एक अलग शय है। ईमान क्या है? अल्लाह की तौहीद का इकरार, रसूल की रिसालत का इकरार, कयामत का इकरार, अजाब का इकरार, फरिश्तों का इकरार, आसमानी किताबों का इकरार, ये ईमानियात में नमाज फर्ज है। उसको छोड़ने वाला अहमद इब्न हंबल सुनो वो गुनाहगार होता है। हुजूर की हदीस का मफहूम ये कि जिसने कसदन एक वक्त की नमाज छोड़ी उसने गोया काफिरों वाला काम किया, काफिर नहीं हुआ बल्कि क्या किया, काफिरों वाला काम किया। इमाम शाफई ये फतवा तो बहुत बाद में दे रहे हैं, इमाम में अबू हनीफा के जमाने में तो पैदा भी नहीं हुए, लेकिन उससे बहुत पहले हमारे इमाम इमाम आजम अबू हनीफा क्या फतवा देते हैं। ये हदीस जब उनके सामने पेश की जाती है कि हुजूर अल्लाह के नबी की हदीस है, मन तरक सलात व तामदन फकत कफर, आप इस बारे में क्या कहते हैं? फरमाते अल्लाह के रसूल की मंशा ये है कि ये नमाज छोड़ना काफिरों वाला काम है, वो काफिर नहीं होगा जाहिरन, काफिरों की तरह काम किया तो उसको हम फासिक कहेंगे, और बादशाह पर लाजिम है कि बेनमाजी को वो कैद करे और उस वक्त तक कैद में रखे जब तक वो सच्ची तौबा करे। यहां से एक बात भी पता चलती है कि मुसलमान पर नमाज पढ़ना कितना बड़ा अहम फर्ज है। अगर हम बेनमाजी है तो ये हमारा खुलेआम घूमना फिरना शरीयत में जायज नहीं, हमारा ये खाना पीना जायज नहीं, बल्कि हम किस चीज के मुस्तहिक है कि हमको कैद में रखा जाए। मगर अफसोस की बात है कि आज मुसलमान नमाजों से काफी है, नमाज की अहमियत ही नहीं है, योगा करने का टाइम निकाल लेते हैं लेकिन नमाज पढ़ने का टाइम नहीं। हालांकि नमाज जिस्मानी और बदनी इबादत के साथ साथ एक तरह की वर्जिश भी है, हालांकि उसको वर्जिश की नीयत से नहीं करना, लेकिन ये तो अल्लाह ताला ने उसमें बरकतें रख दी, उसमें एक खूबियां रख दी कि नमाज के स्टेप ही ऐसे हैं, रुकू और सुजूद का आलम ये है। मैंने एक डॉक्टर की तहकीक पढ़ी और गैर मुस्लिम डॉक्टर है, किसी ने उससे कहा कि आंखें कमजोर हो जाए तो क्या करे, उसने कहा अपने सर को जमीन पर रख के बहुत देर तक लेटा रहे। मैंने कहा इसी को तो सज्दा कहते हैं, और जितना तवील सज्दा हो उतना सवाब भी मिल रहा है, और आंखों की तरफ खून का रवानगी बढ़ रही तो खून की रोशनी भी बढ़ रही। यहाँ तक के कि योगा करने वाले खुद कहते हैं कि अगर किसी को रीढ़ की हड्डी का प्रॉब्लम हो, कमर में दर्द होता तो वो रुकू की हालत में झुक कर बहुत देर तक उसी हालत में रहे। जितने अरकान है अल्लाह ताला ने सब हमारी जिस्म की सेहत के लिए भी इसको बनाए हैं, इसकी सेहत भी इससे दुरुस्त रहती है, और उसके अलावा फिर क्या होता है साथ साथ सवाब भी मिलता है। हम खूब रात में खाना खाते हैं और खाना खा के टहलते हैं खाना पचाने के लिए, मगर हमें ये शऊर नहीं आता, इबलीस हमें ऐसा गुमराह कर रखा है कि अगर भाई खाना ही हजम करना है तो ईशा की नमाज पढ़ लो, 17 रकात इतनी है कि उसी में तुम्हारा खाना हजम हो, कम अज कम इस नियत से हम नमाज पढ़ लें।
तो बहरहाल बड़े अफसोस की बात है कि आज हम नमाज नहीं पढ़ते, जबकि हमारे जितने अइम्मा इमाम है एक वक्त की भी किसी की नमाज कभी छूटी नहीं। तो बहरहाल ये मैं बताना ही चाह रहा था। तो इमाम अहमद इब्ने हंबल रजी अल्लाह तआला ने जो है फिर इमाम शाफई के दस्तगोश की करते कहते यकीन यही चीज मैं आपसे सीखने आया हूँ। तो पता चला कि फुकात और होती है और मुहदीस आना चीजें, मुहदीस के हदीस दानी एक अलग फन है। इमाम आजम अबू हनीफा जो थे वो कौन से फकीह थे, फकीहों के बाप थे, मुज्तहिदीन के बाप थे। यहाँ तक कि जब इंतकाल हुआ तो 7000 के करीब मुज्तहिदीन छोड़े। और मुल्ला अली खारी रहमतुल्लाह ने मिरकात शरह मिशकात में फरमाते हैं कि आपने जो हदीसों से इस्तनबात की हदीस है वो 170,000 मसाइल है, और वो उसूल कायम की उन मसाइलों से बाद वालों ने सैकड़ों हजारों लाखों मसाइल निकाले थे। और यहाँ तक कि हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक रजी अल्लाह तआला जब हदीस बयान करते और कोई वो हदीस जो इमाम अबू हनीफा से उनके पास आई तो क्या कहते हैं, नहीं कहते हद्दसना अबू हनीफा, ये नहीं कहते हद्दसना नुमान, बल्कि क्या कहते हैं हद्दसना शहीनशाह, हमसे शहीनशाह ने हदीस बयान। तो कहते हुजूर आप किसको शहीनशाह कह रहे, कहते हैं अबू हनीफा के अलावा और कौन हो सकता है, ये हदीस हमको नाम अबू हनीफा से मिली। मैं दो चार बातें बोल के बस खत्म करूंगा कि जहानत का जो बात चल रही है, फुकाहत की जो बात चल रही है चुटकियों में मसाइलों को हल कर। इमाम अबू हनीफा के जमाने में एक शादी की तकरीब होती है, आप भी उसमें तशरीफ ले जाते हैं सुबह सुबह। अच्छा उस जमाने में वली में रात में नहीं होती, ये चलन हमारे यहाँ बड़ा अजीब चलन है। उस जमाने में तकारीर भी सुबह होती थी, शादी की तकारीर भी सुबह होती थी, रात में वो लोग सोते थे और जो आबिद और जाहिद होते थे और रात रात भर नफिल पढ़ते थे, नवाफिल पढ़ते थे। अब हम क्या करते हैं, रात भर शादी और वलीमा चलता है, मटर गश्ती करते हैं, सुबह फजर सोते पड़े रहते, सब उल्टा हो गया। और जब हम उल्टे हो गए तो अल्लाह ताला ने हमारी कौम को ऐसा उल्टा किया कि जालिमों पे हमको उन पे मुसल्लत कर दिया, वरना होना तो चाहिए था कि हम उन पे मुसल्लत होते थे। डॉक्टर इकबाल ने कहा कि सबक पढ़, शुजाअत का, अदालत का, सकावत का काम लिया जाएगा तुझसे दुनिया की इमामत का। हम दुनिया के इमाम बनने आए थे लेकिन गुलाम और हादी बन गए, गंदी चीजें खाने वाले और पीने वाले आज हम आज भी तक को बनते। इसकी वजह यह है कि हमारी गफलत है। तो सुबह वलीमा था, वो बड़े बड़े उलमा आए हुए थे, इमाम अबू हनीफा को भी बुलाया गया था। जैसे ही पहुंचे तो लड़कों, दो लड़कों की शादी हुई थी, दो सगी बहनों से, दो सगे भाई थे उनकी, दो सगी बहनों से होती, एक भाई के निकाह में एक बहन थी, दूसरे भाई के निकाह में दूसरी बहन। लड़कों का बाप चीखता हुआ था, हुजूर गजब हो गया, गजब हो गया। कहा क्या हुआ, कल रात अंधेरे में दुल्हनों की तब्दीलियां हो गई, जिसकी जो जिसके साथ जिसका निकाह हुआ वो दुल्हन दूसरे के पास कमरे में चले गई और जिसका निकाह इससे हुआ तो उसकी दुल्हन इसके कमरे में, गजब हो गया। वो हुजूर क्या करें, इमाम अबू सुफियान की उसमत की सुनो, ये भी बहुत बड़े मौके थे इमाम अबू सुफियान। तो इमाम अबू सुफियान से पूछा गया कि आप क्या कहते हैं, गलती हुई जानबूझ के तो किया नहीं, अल्लाह माफ करने वाला, कसदन तो हुआ नहीं, तो जिसका जिससे निकल हुआ वो बीवी तो उसी की है, अब चूंकि गलती से काम हुआ तो उसको जीना तो नहीं कहा जाएगा, जीना जो होता है वो कसदन होता है, ये तो गलती हुई है ना, और गलती का ख्याल और एहसास भी नहीं था। तो जिसका निकाह जिससे हुआ वो उसी की बीवी है, लिहाजा उसकी बीवी है, उसको उसके हवाले कर दिया जाए। लेकिन इसमें एक थोड़ा सा खिचड़ी थी और लोगों ने इमाम अबू सुफियान की ताई की, इमाम आजम अबू हनीफा को खामोश। तो लड़के के बाप ने पूछा कि हजरत आप क्या कहते हैं, कहा मेरी राय सबसे मुख्तलिफ है, सबकी राय यही थी लेकिन इमाम अबू हनीफा तन्हा थे, कहा इससे बेहतर हल है क्या, कहा दोनों लड़कों को बुलाओ। दो लड़कों को बुलाया, आपने पहले लड़के से पूछा कि जिस लड़की के साथ, जिस औरत के साथ तुमने रात गुजारी हो तुम्हें पसंद थी, अच्छी थी, पसंद। दूसरे से पूछा जिस लड़की के साथ तुमने रात गुजारी होगी तुम्हें पसंद थी, कहा जिस लड़की के साथ तुमने रात गुजारी हो तुम्हारे भाई की बीवी थी, तूने जिसके साथ रात गुजारी वो इस भाई की बीवी थी, ऐसा कर तू इसको तलाक दे, तो इसको तलाक दे। अब जिसने जिस लड़की के साथ रात गुजारा उसके साथ उसका निकाह कर दिया, बताइए कितना बेहतरीन हल था। इमाम आजम के जमाने में एक शख्स आता है, मजदूरी करके आया, थका मांगा, बीवी से कपा नहीं लिया, औरतों की आदत होती है कोई सहेली वगैरह मिल जाए तो बातों में ऐसी मजबूर होती है सब भूल जाते हैं। पानी लाने पहुंची, पड़ोस में एक औरत ने आवाज दी, उससे बात करने लगी, हाथ में गिलास है, गुफ्तगू करने लगी, बात तवील हो गई, ये गुस्से में तड़प रहा है कि मैं भूखा प्यासा आया हूँ मजदूरी करके, पानी के लिए बोला कम बकर कहाँ उलझ के बैठी।
पारा गर्म हो रहा था, आवाज दिया, अरे पानी पिलाएंगी कि नहीं पिलाएंगी? हाँ आ रही है। उसके गुस्से में कह दिया, अब पानी ला रही है तू, मेरी प्यास का एहसास नहीं, अगर इस पानी को तूने अब मुझे पिलाया तो तीन तलाक, किसी और को पिलाया तो तीन तलाक, फेंक दिया तो तीन तलाक, रख दिया तो तीन तलाक। खुद पीती है, अब तूने खुद पिया तो भी, खुद पिया तो तलाक, मुझे पिलाया तो तलाक, तो जी भैया जी पी लो तो भी तलाक, किसी और को पिलाया तो भी तलाक, रख दिया इसी पानी को छोड़ दिया तो भी तलाक। घबरा की पहला पकड़ी गई थी, क्या कह दिया? कहा बच्चों निकल गया, निकल गया। वो देर बाद गुस्सा ठंडा हुआ तो खुद अफसोस हुआ, बोले अरे तूने हरकत ऐसी की कि मैंने गुस्से में कह दिया। तो कहती जाओ इमाम अबू हनीफा के पास जाओ, इसका जवाब वही दे। भागता हुआ कहा हुजूर ऐसा ऐसा मामला है, आप मुस्कुराते कहो ही हर जनी पानी के गिलास में कपड़ा डालो, पानी जब गिलास में कपड़ा चर्म कर ले, हवा में सुखा दो, पानी गायब हो गया, ना रखा पानी को, ना खुद पिया, ना पिलाया, ना किसी। वो मसाइल पेचीदा, ऐसे इतनी मिसालें हजरत इमाम इब्न हजर अल मक्की अल हैतमी ने अल खैरातुल एहसान लिखी है किताब, उसमें ऐसे ऐसे वाकयात नायाब बयान किए। और ये बड़ी कबाल की बात है कि इमाम आजम की फुकाहत पर, उनकी अक्लमंदी पर, उनकी दानिश पर, उनकी फहम पर, जो सबसे ज्यादा जिन हजरात ने केला किताबें लिखी वो सब शाफी मसलक का। यहाँ तक कि इमाम सियूती शाफी है, इब्न हजर अल मक्की अल हैतमी शाफी है, हजरत इमाम हुसैन बिन बगावी ने लिखी उब्दुल जमान, वो शाफी है, बड़े बड़े इमाम कई जिल्दों में किताबें लिखी, बड़ी बड़ी जखीमे किताबें लिखी गई, अक्सर उसमें जो ज्यादातर लिखने वाले इमाम आजम के हालात पर वो शाफी। एक शख्स ने कसम खाई इमाम आजम के जमाने में अंडा नहीं खाऊंगा, इसी बात का खा। अगले दिन जब जा रहे एक दोस्त को देखा कि एक चीज छुपाए ला रहा है, उसने देख लिया, दोस्त ने छुपाना शुरू किया, अच्छा कोई कीमती चीज है मुझसे छुपा रहा है, कम पखा असल में अब क्यों छुपा रहा था, आगे रात को करीब पहुंचा, कहा क्यों मियां कुछ चीज लाए हो खाने की, हमसे छुपा रहे हो? अरे यार तेरे खाने की, अरे तू तो तकलीफ मत कर, नहीं मैं तो खाऊंगा। अरे यार मैंने कहा ना तेरे खाने के लाए, कहा हमें दोष हो के नहीं खिला, कसम खुदा की अब वो चीज तेरे जो पास हो तो खाते रहो, कसम खाई। उसने निकाला, भाई अंडा ही है, मुझे मालूम था तू अंडा नहीं खाएगा, कसम खाया हुआ एक मरतबा, इसलिए मैं छुपा रहा था, अब तूने ये कसम खा के खा के रहूंगा, अब ये परेशान। तो कम वक्त कहा क्यों नहीं अंडा, अब मैं कह तो रहा था कि तेरे खाने लायक नहीं, तूने जल्दबाजी से काम लिया और जोश में कसम खा ली, अब दो कसमें अंडा खाऊंगा नहीं, एक कसम है और ये जो शय है वो खाऊंगा, ये दूसरी कसम है, खाता है तो पहली कसम टूटती है, नहीं खाता तो दूसरी कसम टूटती है। अब क्या करें, मां बाबू है गाड़ियां जहाज की, वहां इमाम इमाम अबू हनीफा के पास पहुंचे, हुजूर अस्सलाम, हुजूर ऐसा समझ रहा है, मुस्कुराए, कोई हद नहीं, अंडे पे मुर्गी बिठाओ, जब चूजा पैदा हो जाए चूजा को पता चला जाए, अंडा थोड़ी खाया, चीज खाया था, चीज तब्दील हुई तो कुदरत ने तब्दील किया, तुमने तो तब्दील किया नहीं है, अंडे पे मुर्गी बिठाओ चूजा पैदा हो जाए। तो ये फुकाहत और ये इल्म की गहराई थी इमाम आजम अबू हनीफा। और अभी कुछ हालात चल रहे हैं उस ताल्लुक से, अब दावे कर रहे हैं, मैं इशारा बोलूंगा, ज्यादा खुल के बोलूंगा नहीं, क्योंकि मेरी आदत है मौजू से मैं हटना नहीं पसंद करता, लेकिन हालात चल रहे थे सिंगल बोल के जा रहा हूँ। अभी हमारे अहले सुन्नत में जो बड़े उथल पुथल हो रही है, उसकी तरफ मुझसे कबल जो हमारे मुकद्दर अहले सुन्नत उन्होंने भी इशारा किया था, वो 10 कुरान वाला जुमला बोलकर 10 पारे सीनों में कुछ लोग, हालांकि 30 जाहिर है वो 10 है। अब वही तबके में एक बात आ गई साहब कि वो फुला मुसलमान नहीं थे, फुला मुसलमान थे, शियात इतने गाली बातें जा रही है, हालांकि याद रखिए हम अहले सुन्नत हैं और शिया एक अलग फिरका है, उससे अहले सुन्नत का कोई ताल्लुक दूर दूर तक नहीं है। और याद रखिए हुब्बे अली शियात का नाम नहीं है, ये जुमला दे रहा हूं तारीखी जुमला, हुब्बे अली हुब्बे अहले बैत शियात का नाम है, बुग़्ज़े सहाबा शियात का नाम है, अली और अहले बैत से मोहब्बत को शियात नहीं कहते, ये तो अहले सुन्नत का शेवा है, हकीकी अहले बैत से मोहब्बत करने वाले हम ही हैं, ये तो वो है जो कूफा बुला के गद्दारी किया गया।
ये कब से अहले बैत के हमदर्द हो गए साहब, और इनकी तारीफ हो रही है गद्दारियों की, इमाम मौला अली से इन्होंने गद्दारी की, इमाम हसन से गद्दारी की, इमाम हुसैन से गद्दारी की, हजरत इमाम जैद शहीद से गद्दारी की, हर किसी से गद्दारी की, किसी इमाम का साथ नहीं दिया इसको कि हम अहले सुन्नत जो अहले बैत के मुहिब है और इनके लिए लड़ने वाले। तो एक अभी हमारे तबका जो है वो एक दरमियान बोलता है सुन्नी अपने आप को, अकीदा इनकी तरह अख्तियार कर रहा है, हालांकि वो इतना नादान तबका है कि जुमे के खुतबे में आज तक सुन रहा था अब्दुल बशर बादल अंबिया की तहकीक अबू बकर सिद्दीक, अब अली का पहला। चलो भाई अब यहां तक नौबत आ गई कि साहब वो फला इमाम जो थे फला साहब ही थे वही मान ले नहीं, फला साहब ही मानिए फतवे ये देते बैठे। इमाम आजम के जमाने में एक राफदी था आपके बस्ती में, हम मुतशद्दिद किस्म का तबर्राई राफदी था, तबर्राई यानी जो साफ रोका लिया था, वो साफ कहता था कि उस्मान गनी माजल्ला मुनाफिक था। इमाम आजम को खबर हुई कि साहब ये इमाम उस्मान गनी को मुनाफिक कहता है, तो आप एक दिन उसके घर तशरीफ लाते हैं और कहते हैं कि उसकी लड़कियां थी कुछ, कहा कि मैंने तुम्हारी लड़कियों के बड़े चर्चे सुने कि बड़ी हसीन जमील है, तो कुछ अच्छे पैगाम मेरे पास आए हैं, एक पैगाम आया है, अगर तुम कहो तो वो लड़के को तुम्हारे घर लाया जाए ताकि उसके अहले खाना लड़की देख ले, तुम लड़के को देख लो और रिश्ता बढ़ जाए। और उसने कहा भाई आपने देखा होगा तो अच्छा ही रिश्ता होगा, कहा रिश्ता तो बहुत अच्छा है, लड़का बहुत काबिल है, नेक पारसा है, कमाई भी बहुत है, इबादत गुजार है, लेकिन सिर्फ एक खामी है। कहा क्या खामी है? जो मुनाफिक है। अल्लाह वाला खुवत आप मुसलमानों के इमाम होकर एक मुनाफिक का रिश्ता लाए हैं, क्या ताज्जुब है? ये भी तो तुम्हारे बकौल सुद्दा थे कि रसूलुल्लाह ने अपनी दो बेटियां मुनाफिक को दे दी थी, उस्मान गनी के निकाह पे कितनी थी बस तो सुना, तो उस जमाने का गैरतमंद था वो, आज के बेगैरतों की तरह नहीं था। उसने इमाम अबू हनीफा के हाथ पकड़े रोने लगा, कहा इमाम खुदा की कसम बड़ी हिकमत से आपने मुझे इस मसले को समझा दिया, मैं आज से उस मजहब से तायब होता हूं और अहले सुन्नत का मजहब इख्तियार। तो कितने आसानी से मसले को समझा दिया, दलाइल नहीं दिए, हदीसें नहीं सुनाई, हदीसें सुनाते हो हदीसों का इनकार करता, एक प्रैक्टिकली बात पेश कर दी कि अगर नौज बिल्ला मिन ज़ालिक अस्तगफिरुल्लाह सरबार माज़ल्ला हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु मुनाफिक के काफिर होते तो नबी अपनी दो बेटियां निकाह में देते, और जब दूसरी बेटी का इंतकाल हो तो फरमाया अगर मेरी 100 से 60 बेटियां होती मैं एक के बाद दिखे उस्मान के निकाह में बहा दे। तो एक अजीब मामला चल रहा है, यहां तक कि एक बदबख्शिया ने क्या किया, दौर में एक राफ्ती था, उसने दो गधे पाले, एक का नाम उमर रख दिया, एक का नाम अबू बकर। अच्छा ये कोई भाई नहीं, इस तरह होते हैं, अगर आप अब तो इंटरनेट पे बहुत खुले आम चीजें कर दी है, अगर आप इंटरनेट देखे तो तबर्रा खुलकर करते हैं, लानत भेजते हैं। मेरी एक तकरीर है आप सुनिए नेट पर, उसका नाम है शिया मुस्ताके साहबा, ईशा की नमाज में जो कुनूत पढ़ते हैं उसमें माज अल्लाह अबू बकर को गालियां बख्शते हैं, बाकायदा वीडियो दिखाया मैंने, इनका मुश्तहिद है, ईरान का मुश्तहिद है, वो दुआए कुनूत में लानत कर लानत बर अबू बकर, अबू बकर लानतुल्लाही उमर उमर लानतुल्लाही उस्मान, इस तरह के पूरे वो हजरत आयशा उम्मुल मोमिनीन तक सब पे लानत। कलमा जो इन्होंने बढ़ाया कलमे के अंदर लानत है, आयशा हफ्सा ये सबके नाम ले रहे हैं, इस तरह के कलमे बना। तो ये शुरू से इनकी शरारतें रही है कि अल्लाह के नबी के असाब को तकलीफ पहुंचाते रहे, दुश्मनी करते रहे। एक बदबख्त राफी था, उसने दो गधे पाल लिए, एक का नाम रखा अबू बकर, एक का नाम रखा उमर। अचानक एक दिन खबर आई कि एक गधे ने जोर से लात मारी और ऐसा सीने पे लात मारी कि इसकी रूह कब्ज़ हो गई। इमाम बनी को खबर आई, उधर वो राफी मारा गया था, क्या कैसे मरा बदबख्त, गधे ने ऐसी लात मारी उसके सीने पर दिल की जगह पर मर गया, कहा जाओ देख लो जिस गधे ने मारी उसका नाम उमर होगा। की तो पता चला वही उमर था, कहा ये नाम की पर कदर नाम था सर, नाम के असर जानवरों पर नहीं लगता। ये फरासत थी इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, और अगर मैं तकवे की बात करूं मुत्तकी आजम का नाम इमाम आजम अबू हनीफा, तकवे का ये आलम परहेजगारी का आलम कि बस्ती में बकरी चोरी हो गई पड़ोसी, आज तो हम कहीं का भी सब्जियां खा लेते। और याद रखिए गिजाएं वो होती है पाकीजा गिजा पाकीजा सब्जियां,
تفسیر روح البیان میں ایک بات یاد آ رہی ہے, تفسیر روح البیان میں حضرت امام اسماعیل حقی رحمت اللہ ایک واقعہ لکھا ہے, امام غزالی کے استاد ہے, کس کے استاد ہے؟ امام غزالی تصوف کے امام, بلکہ میں کہوں گا تصوف میں امام مجتہد ہے, اجتہاد کی صلاحیت رکھنے والی ساتھ تصوف میں اس کا نام ہے امام غزالی رحمت اللہ. ان کے استاد حضرت امام ابو المعالی الجوائنی, یہ بہت بڑے مناظر تھے, مناظرے کرتے تھے تحریریوں سے, نیچریوں سے, بتقیدوں سے, اور مناظرے فتح ہوتے, بڑے بڑے مناظروں میں ان کو بلایا جاتا تھا. لیکن ایک اچھی بات ان کے شاگردوں نے محسوس کی, جب مد مقابل کوئی دلیل پیش کرتا, کوئی بات کرتا, جب اس کی یہ گفتگو سنتے تو یہ کھڑے ہوتے تو ایک لمحے کے لیے ان کے بدن پہ کپ کپی آ جاتا, تھر تھراتے تھوڑا سا, پھر یہ اپنے آپ کو سنبھالتے, تھوڑا کنٹرول کرتے, اس کے بعد پھر اس کا جواب دیتے. یہ کیا بات ہے, جیسے سامنے والا کوئی بات پیش کرتا ہے گھبراتے, ایک لمحے کے لیے کانپتے ہیں, کپ کپی آتی ہے, پھر کنٹرول کر کے پھر جواب دیتے. تو ایک دن شاگردوں نے پوچھا, حضور ہم نے بارہا یہ بات کو دیکھا ہے کہ آپ جواب تو دندان شکن دیتے ہیں, دشمن کو لا جواب کر دیتے ہیں, مگر جیسے ہی آپ کھڑے ہوتے ہیں ایک لمحے کے لیے کپ کپی آتی ہے, آپ تھوڑا گھبراتے ہیں, پھر اپنے آپ کو سنبھالتے پھر جواب دیتے ہیں, یہ کپ کپی کیوں آتی ہے, کیا بیماری ہے, کوئی مرض ہے؟ فرمایا نہیں, اصل میں معاملہ یہ ہے کہ میرے والد شیخ محمد بہت متقی اور پرہیزگار تھے, وہ بھی بہت بڑے بزرگ اور عالم تھے. میری جب ولادت ہوئی تو میں پیدا ہوا اور میری والدہ کا انتقال ہو گیا, میں نے اپنی والدہ کا ایک وقت بھی دودھ نوش نہیں کیا, وہ مر چکی تھی اور اس وقت میری بھی ولادت ہوئی. جب میں پیدا ہوا تو میرے والد صاحب دائی کی تلاش میں تھے, کوئی دائی کا انتظام ہو جائے, اب مجھے چھوڑ کے گئے تو میں بھوک سے بلکنے تڑپنے لگا. پڑوس میں ایک فائشہ اور بدکار عورت تھی, اس نے میری چیخو پکار سنی, اس سے رہا نہیں گیا, وہ میرے گھر میں داخل ہوئی اور اس نے اپنے پستان میرے منہ میں ڈالا. ابھی میں نے دو یا تین گھوٹی لیے تھے کہ اس نے میرے والد گھر میں داخل ہوا, جس سے انہوں نے دیکھا کہ ان کے بچوں کو یعنی مجھے وہ دائی جو ہے فائشہ عورت, بیودہ اور گندی بدکار عورت دودھ پلا رہی ہے, اس کو زور سے دھکا دیا امام محمد شیخ ابو شیخ نے, کہا تیری کیسی مجال ہوئی کہ تو میرے بچے کو دودھ پلا, ہٹ جا برپا, میرے بچے کسی کم میں ناپاک عورت کا دودھ نہیں, دھکا دے دیا. اور پھر فرماتے کہ انہوں نے میرے منہ میں انگلی ڈالی اور اس حد تک میری منہ میں انگلی ڈال کے وہ ہلانے لگے کہ میں کھائے کرنے لگا, الٹی کرنے لگا, اور انہوں نے اس بات کی پرواہ نہیں کی کہ اس بچے کو پیدا ہوئے ابھی چند ہی لمحے ہوئے, اس کی روح بھی قبض ہو سکتی ہے, یہ مر بھی سکتا ہے, حتیٰ کہ والد بتاتے ہیں کہ الٹی کرانے کے لیے ان کو اتنی زحمت ہوئی اور مجھے خود اتنی زحمت ہوئی کہ میری آنکھیں باہر آ گئی, سانس جو ہے میری رک گئی ایک لمحے کے لیے, اور میری مردہ جیسی کیفیت ہوئی, اور یہاں تک کہ میں نے الٹی جب تک نہیں کی میرے والد مطمئن نہیں ہوئے, جب الٹی کرا چکے تو آپ نے فرمایا کہ پاکیزہ دودھ پاکیزہ اثر لگتا ہے, اور بیودہ دودھ جو ہے بے حیائی اور بدعقیدگی لگتا ہے. کہتے دودھ تو انہوں نے اپنے گمان میں اپنے زام میں نکال دیا, لیکن جو تم کپ کپی دیکھتے ہو, میرا خیال یہ ہے کہ دودھ کا کچھ حصہ میرے شکم میں شاید رہ گیا تھا جس کا یہ اثر, اندازہ لگائیے دودھ کے بھی اثرات ہوتے ہیں, غذاؤں کے بھی اثرات ہوتے ہیں. تو یہ ہمارے ائمہ غذاؤں کا اتنا خیال رکھتے تھے. صوفی اکرام فرماتے ہیں کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر نہیں بلکہ چھ چیزوں پر. آج تک ہم کیا سنتے ہیں, علماء کے اقوال ہے کہ پانچ چیزوں پر بنیاد ہے اسلام کی, پہلا توحید کلمہ, دوسرا نماز, تیسرا روزہ, چوتھا زکات, پانچواں حج. صوفیہ کہتے چھٹا فرض ہے اس کے حلال, اور یہ تمام فرائض سے بعد ایمان چار فرائض سے اہم ہے. اگر رزق حلال شکم میں ہے تو نمازیں بھی قبول ہے, روزے بھی قبول ہے, زکات بھی قبول ہے, حج بھی قبول ہے, اور شکم میں رزق حرام ہو تو کوئی عبادت قبول ہے. صوفیہ کے نزدیک رزق حلال فرض ہے, ائمہ نے بڑا اہتمام کیا. امام ابو حنیفہ کے پڑوس میں ایک شخص کی بکری چوری ہو, آپ نے قصاب کو بلایا, کہا یہ بتاؤ اگر کسی بکری کو ذبح نہ کیا جائے, اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دیا جائے تو عموماً بکری کی عمر کتنی ہوگی؟ کہا جو 7 سال وہ طبعی طور پر اپنی عمر کو گزار سکتی ہے, عام طور پہ اگر کسی بکری کو ذبح نہ کرے تو 7 سے 8 سال تک وہ رہ سکتی ہے. آپ نے اپنے غلاموں کو بلایا اور حکم دیا کہ خبردار 7 سال تک اب میرے سامنے گوشت نہ لائے, 7 سال گوشت نہ لایا. حالانکہ شرعاً اگر اس بکری کا بھی گوشت آ جاتا تو شرعاً جائز تھا, کیوں؟ چوری آپ نے نہیں کی,
वो तो निगाहों से उछल है, आप उससे गाफिल है, चोरम तो चोर ने किया है। लेकिन एहतियात करिए आलम के ऐसा ना हो कि किसी वक्त मेरे खाने के सामने जब वो लाया जाए गोश्त तो कोई उसी चोरी वाली बकरी का 7 साल आपने नहीं खाया। मैं कहता हूं जो सिर्फ शुबहात की बुनियाद पर 7 साल बकरी का गोश्त ना खाए तो वो क्या माजल्ला शुबहात वाली हदीसों को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूख करके लाके फिक्र को तरतीब दे सकता है। आपका फतवा यह इमाम अबू हनीफा का कि अगर आपके कपड़े पर एक सिक्के से कम नजासत लग जाए, सिक्के से कम होता मिकदार एरिया उसका सिक्के से कम हो, उस कपड़े पे अगर आप नमाज पढ़े तो नमाज हो जाए, ये आपका फतवा। एक मरतबा देखने वाला देखता है कि आप दरिया के किनारे बैठे हुए हैं और अपने सफेद छुपे को धो रहे हैं, रगड़ रहे हैं बहुत जोर से, छुपा तो बड़ा साफ क्लीन दिख रहा है, एक मखसूस हिस्से को बहुत रगड़ के धो रहे हैं, करीब पहुंचा देखा तो कीचड़ की एक छीट लग थी उसमें, छोटा सा एक दाग, उसको आप निकालने की कोशिश करते हैं। उसने कहा अबू हनीफा ताज्जुब की बात है, आप फतवा देते हैं और फतवा ये देते हैं कि ये इतनी कम मिकदार में अगर नजासत हो तो जाएगी उस पर नमाज हो जाएगी, और आप खुद ही अपने फतवे के खिलाफ उसको धो रहे। आप फरमाते सुनो वो फतवा है और ये तकवा है, फतवा और होता है तकवा और होता है। यही वजह है कि तकवे पर आला दर्जे में फायज थे हजरत दाता गंगबख्श लाहौरी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि मैं बैतुल मुकद्दस के लिए ज़ियारत के लिए गया और बैतुल मुकद्दस में मैंने शुक्राने की नमाज पढ़ी और एक दीवार में टेक लगा के सो गया तो ख्वाब देखता हूँ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ला रहे हैं और आपकी गोद में एक ज़ईफ़ुल उम्र बूढ़ा है, बड़ी मोहब्बत से गोद में लिए हुए आ रहे हैं जैसे बच्चे को बाप अपनी गोद में लेता है। मैं जान गया कि ये कोई बड़ी मौसर तरीन शख्सियत है जिसको सरकार ने अपनी गोद में उठा रखा। मैं करीब गया, सलाम किया, अस्सलाम वालेकुम या रसूलल्लाह, क्या सरकार ये कौन है? उनका जो नाम था अली हुजूरी, अली हुजूरी पहचाना नहीं, ये तेरा इमाम अबू हनीफा है और मैंने इसलिए से गोद में उठाया, इसने मेरे दीन को संभाला है, मैंने इसको संभाल रखा, बारगाह रसूल में भी मकबूल है, बारगाह खुदा बंदे कुद्दूस में भी मकबूल है, दुर्रा मुख्तार, रद्दुल मुख्तार, खतीब बगदादी ने लिखा, फतावे शामी में मुतअद्दिद उलमा ने लिखा ये कि आप हज के लिए तशरीफ ले गए इमाम आजम और इबादत की रात रात भर इबादत करते थे, यहां तक के कि आपके शागिर्द इमाम अबू यूसुफ कहते हैं कि हमने अपने उस्ताद को कभी भी पालकी मारकर बैठे हुए नहीं देखा, पालकी मारना बोलते हैं इस तरह बैठते हैं, हमने ऐसे नहीं देखा और ना कभी हमने अपने उस्ताद को पैर ऐसे लंबे करके देखा, जब भी आप बैठे दो जानू उस हालत में बैठे जैसे नमाज में कायदे में बैठा जाए। एक मरतबा मजलिस में आप बैठे हुए बहुत देर तक गुफ्तगू करते रहे उलमा से और उसी हालत में बैठे रहे, हम सोचते रहे कि हजरत के लोग पैर में दर्द हो गया होगा, मगर आप बैठे रहे, यहाँ तक के मजलिस बर्खास्त हुई, आप उठे और अपने एक मखसूस कमरे में गए, वहां भी फिर आप वैसे ही बैठे, तो इमाम अबू यूसुफ कहते हैं मैंने अर्ज किया हुजूर अब यहाँ तो कोई नहीं है, यहाँ कम अज कम आप अपने पैर को दराज और लंबे कर ले, फरमाया मैं वहां अहले मजलिस का जो है लिहाज रखूं, क्या यहाँ अल्लाह का हया ना करूं, यहाँ तो रब देखा, यानी खलवत और जलवत यकसा थी, ऐसा नहीं है कि बाहर कुछ है और अंदर कुछ है, तब इमाम अबू हनीफा बैठे, आप खाने काबा गए और आपने नमाज पढ़ी रात भर इबादत करी और फिर जब फज्र का करीब आया सुबह सादिक का वक्त रोने लगे, अर्ज किया मौला मैं तेरी इबादत का हक अदा नहीं कर सका, अल्लाह ताला से बार बार रोके कहते मौला मैं तेरी इबादत का हक अदा ना कर सका, मेरी लर्जिशों को और खताओं को माफ कर दे। हजरत से आवाज आती है नोबान तूने हमारी इबादत का हक अदा किया, हमने तेरी इबादत को भी कबूल किया और कयामत तक जो तेरी तकलीद करेगा हमने उसकी भी मगफरत तेरी वजह से कर, कयामत तक यही वजह है कि निजामुद्दीन औलिया जैसा वक्त का वली, ख्वाजा गरीब नवाज जैसा वक्त का वली, बाबा फरीदगंज शकर जैसा वक्त का वली, ने हजरत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह जैसा, हजरत मोहदीस क्या नाम है मक्तूम अशरफ शिमनानी जैसा, जितने बड़े बड़े औलिया हिंदुस्तान और बरसग़ीर में सब इमाम आजम के मुकल्लिद नजर आते हैं और दुनिया में सबसे ज्यादा जिसके मुकल्लिद पाए जाते हैं वो इमाम आजम अबू हनीफा, जितने भी इमाम है कोई ऐसा इमाम नहीं है जिसका इमाम आजम का फैज उस तक कहीं ना कहीं से ना पहुंचा। रमजान मुबारक में 63 कुरान मरतबा 63 कुरान आप रमजान में खत्म फरमा, यानी एवरेज निकाले तो तकरीबन 2 कुरान रोजाना का औसत होता है, 63 के तक जो है आप कुरान खत्म फरमाते हैं और यहाँ तक उलमा ने लिखा कि
जिस जगह आपका इंतकाल हुआ मुझे अभी एग्जैक्ट तादाद नहीं है, वो कई हजार तादाद है कि उस जगह आप जहाँ आपका इंतकाल है उस जगह आपने जितने हजार मरतबा कुरान खत्म करवाया। इंतकाल का सबब यह हुआ कि मंसूर ने आपको बुलाया नहीं जो जालिम बादशाह था। मकसद ये था मंसूर का कि इनको काजी कजात का ओहदा दे दिया, चीफ जस्टिस का ओहदा, क्योंकि मंसूर जालिम था, अक्सर खिलाफ शरा काम और खिलाफ शरा काम साजिल कर देता। तो सोचा अगर इनको काजी बना दूंगा, मैं तनख्वाह दूंगा, ये मेरी तनख्वाह पे खाएंगे पियेंगे, मेरी हामिया मिलाएंगे, मेरे नाजायज कामों को भी किसी का तरह खींच तान के ताबील करके उसको सही पेश करके बता देंगे, मेरे एक तरह से खिदमतगार होंगे, मेरे मातहत होंगे। इमाम जानते थे कि इसका मकसद यही है। बहरहाल बुलाया गया तो आप पहुंचे, क्योंकि ना जाना नाफरमानी थी तो सूरत में फिर आपको पैक करके ले जाया जाता है। जब आप पहुंचे तो मंसूर ने कहा कि मैं चाहता हूं कि आप काजी कजात का उदा कबूल करें। आपने फरमाया मैं इसका अहल नहीं हूं। उसने कहा आप झूठ के, यकीन आप इसके अहल है। कहा खलीफा आपने फिर क्या कहा, जुमला दोहराया आपने, क्या कहा, आप झूठ कहते हैं आप इसके अहल है। कहा खलीफा तूने खुद फैसला कर लिया, तू खुद कह रहा मैं झूठ कहता हूं, तो झूठा आदमी काजी नहीं हो सकता। उसके जुमले में इसको वो एकदम सहारा से तो दिल में ला गया। उसने कहा कि अबू हनीफा तुम्हें ये ओहदा कबूल करना ही पड़ेगा, और मैं खुदा की कसम मैं नहीं करूंगा। कैद में आपको कैद में डाल दिया। रोजाना दरबार में बुलाया जाता, पूछता कि क्या तुम काजी का ओहदा कबूल करने के लिए तैयार हो। आप यही फरमाते नहीं। यहाँ तक के शहर में चर्चा शुरू हो गई कि इमाम आजम अबू हनीफा कैद हो गए। लोगों में गुफ्तगू होने लगी, एक गुस्से का और गम गुस्से का हिरास का और एक माहौल कायम होने लगा। खबरें आने लगी बादशाह तक, डर हुआ कि कहीं बगावत ना। लिहाजा जेल खाने के जिस कमरे में रखा जाता था, एक मिट्टी का हंडा था जिसमें पानी होता था, जिससे आप वजू भी फरमाते थे और वही पानी पीते भी। चरांचे उसमें जहर पानी में मिला और आप वजू फरमाते रहे और उसी को पीते रहे, मुसलसल वही पानी पीने की बुनियाद पर आपका हलक चीरना शुरू हुआ, कलेजा चीर गया और उसी जहर की वजह से आपका मिसाल। और आप जो है बगदाद में मदफून हैं, आज भी मर्जा खलायक है आपकी मजार। बड़े बड़े मुहतसी मुस्तहदीन आपकी खिदमत गुजार हैं, आपके खातिम हैं, आपकी फिक्र को मानने वाले हैं, और ऐसे ऐसे उलमा ऐसे ऐसे इमाम आपके मुकल्लिदों में गुजरे कि उनके हालात अगर पढ़ें तो ताजुब। एक जुमले पे बस एक बात याद आ रही, मैं बता देता हूँ। दो शख्सियत ऐसी गुजरी है जिनके बारे में उलमा कहते हैं आइम्मा में कि एक ने फिकह शाफई का तहफ़ुज़ किया और एक ने फिकह हनफी को बचाया। फिकह शाफई को दुनिया में सबसे ज्यादा जिसने प्रमोट किया फैलाया वो हज़रत इमाम बहकी रहमतुल्लाह। शाइबुल ईमान इनकी हदीस की किताब है, अस-सुनानुल कुबरा इनकी हदीस की किताब है, कई किताबें लिखी, अल आदाब है, बहुत बड़े मुहद्दिस इमाम बहकी रहमतुल्लाह, इमाम हाकिम के शागिर्द। फरमाते हैं कि इन्होंने इमाम शाफई की फिक्र को आम किया और इमाम आजम की फिक्र को जो सबसे ज्यादा जिन्होंने फैलाया और उसके दलायल को जमा किया वो हजरत इमाम ताहवी रहमतुल्लाह ताला। लेकिन इमाम ताहवी पहले खुद शाफई थे, पूरा खानदान शाफई था, उनके वाली शाफई मसलक के थे, उनके मामू शाफई मसलक के थे, उनके चचा पूरा खानदान शाफई, ये अपने मामू से एक मरतबा पढ़ रहे थे। और इनके साथ एक अजीब मामला हुआ था कि जिस वक्त ये पैदा हुए इनकी वालदा का इंतकाल हो गया, अपनी मुर्दा माँ के पेट में जिंदा थे इमाम ताहवी। अब देखिए इमाम आजम की फिक्र कितनी आसान है और उम्मत पे कितना करम है इमाम आजम का। इस ताल्लुक से इमाम आजम का मसला क्या है, इमाम आजम फरमाते हैं कि अगर माँ मर जाए और माँ के शिकम में बच्चा जिंदा हो तो माँ का पेट चीर कर बच्चे को निकाल लिया जाए। और इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह कहते हैं कि जिंदा बच्चे को मुर्दा माँ के साथ दफन कर दिया जाए। अब ज़ाहिरन आपको लग रहा है कि ये तो बड़ा जुल्म वाली बात लग रही है, असल में दोनों के पास हदीसें और दोनों के पास अपने दलायल है। इमाम शाफ़ी की दलील ये है कि एक हदीस में आता है कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में एक गाय ज़बह की गई और जब उसका पेट चाक किया गया तो उसमें से एक मुर्दा बच्चा निकला, वो जिंदा था। सावन के या रसूलल्लाह ये गाय का बच्चा जो है जिंदा इसका क्या करे, फरमाया कि बच्चा भी माँ के जो है उसी से मुलिक होता है, लिहाजा इस बच्चे को भी दबा कर। अब तुम में से जो चाहे इसका गोश्त खाए चाहे ना खाए, करा तो ना गाय के बच्चे को दबा कर। इस हदीस की बुनियाद पर इमाम शाफ़ी कहते हैं कि हुजूर ने बच्चे को माँ से मुलिक फरमाया कि उसी का हिस्सा है, उसी की जींस है, उसी का नफ्स है, लिहाजा इस बुनियाद पर अगर माँ मर जाए
तो पेट ही फाड़ा जाएगा, मुर्दे को तकलीफ नहीं दी जाएगी, ये समझा जाएगा कि अल्लाह की मर्जी यही थी, जिंदा बच्चे को दफन कर दिया जाएगा मां के साथ। मगर इमाम आदम फरमाते हैं कि जानवर के ताल्लुक से आया, जानवर पर इंसान को कयास नहीं किया जा सकता, लिहाजा अगरचे मुर्दे को इसमें कुछ तकलीफ हो लेकिन अगर वो मां जिंदा होती तो वो भी अपने बच्चे की हयात के लिए खुद मरना कबूल कर लेती, ये उसकी भी यही पसंद होती कि मेरा बच्चा जी जाए भला मैं मर जाऊं, तो बेहतर यह है कि पेट चाक किया जाए, बच्चे को जिंदा जो है वो निकाल दिया जाए। ये इमाम अबू हनीफा का मसला। तो इमाम ताहवी के साथ ऐसी हुआ, सारा खानदान शाफी मसलक था। इमाम ताहवी रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा का इंतकाल हो गया, अब सब परेशान हुए भाई क्या करें, तो सबके घर खानदान वालों का इत्तेफाक ये हुआ कि हमारे इमाम का जो कौल है इस पर हम अमल करेंगे और दफन कर देंगे। लेकिन इमाम ताहवी के वालिद जो है वो एक मोहब्बत पैदा हो गई बच्चे से, उन्होंने कहा नहीं मैं इस वक्त इमाम अबू हनीफा के मसले पर अमल करूँ। पेट चाक करके बच्चा निकाल लिया, पेट चाक हुआ बच्चा निकाल लिया गया। इमाम ताहवी बड़े हुए अपने मामू से पढ़ रहे थे, पढ़ते पढ़ते इत्तेफाक से यही मसला आ गया, उन्होंने इमाम शाफी का मसला सुनाया क्योंकि शाफी फिर पढ़ा रहे थे, तो कहा इमाम शाफी ये फरमाते हैं इनकी दलील ये है और दलील की बुनियाद ये है, बहस होने लगी। तो अचानक इमाम ताबी पूछते हैं कि ये तो इमाम शाफी की फिक का मामला है, अबू हनीफा क्या कहते हैं? उन्होंने कहा वो तो कहते हैं पेट चाक करके बच्चा निकाल दिया जाए। बस इन्होंने किताब बंद की, इमाम ताबी ने खड़े हुए कहा मैं उस इमाम की पैरवी क्यों करूँ जो मेरी मौत चाहता है। शाफी को छोड़ दिया, हनफी हो गए और फिर हनफियों के इतने बड़े और जबरदस्त तालीम बने कि शाफियों से भी मुनाज़रे भी करते थे, और यहाँ तक के शरह मानियुल आसार और मुश्किलुल आसार जैसी वो हदीस की किताबें ज़खीम उन्होंने किताबें जमा की जिसमें इमाम आजम के वो तमाम मसाइल जिस पर उस जमाने में अहले हदीस इख्तलाफ करते थे वो हदीसों को जमा किया, उसकी सनदों पर बहस किया और बताया कि हमारे इमाम ने अगर कोई मसला बयान किया तो कितनी हदीसों पर नजर थी तब उन्होंने मसला बयान किया। इमाम ताहवी ने फिकह हनफी के लिए बहुत पढ़ा था। तो बहरहाल बड़े बड़े मौसिन गुजरे हैं, बड़े बड़े आलिम गुजरे, और आज अक्सरियत अगर आप देखेंगे उलमा की और अक्सरियत मुसलमानों की देखेंगे तो वो फिकह हनफी को मानने वाली है। ये हमारे लिए बड़ी पाई से फक्र है कि अल्लाह ताला ने हमको हनफी बनाया, इमाम आजम का मुकल्लिद बनाया। अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि मालिक कायनात हमें ता उम्र इमाम आजम का मुकल्लिद बनाए रखे और उनके फ्यूज व बरकात से हमें माला माल फरमाता रहे। अल्लाह ताला आज की बंद को कबूल फरमाए, इसके बानी को जो है दीन और दुनिया की बेहतरी अता फरमाए, और जिन हजरात ने इस प्रोग्राम में जो भी शिरकत की है उन सबको बेहतरीन अजर अजीम अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। बिरहमतिक या रब्बाना। सलातो सलाम करे। Thank you.